Good evening and welcome all. This is going to be interactive session. So all your questions, whatever kind of questions you wanted to ask, you want to ask, you can ask. Let me introduce our panel members today. You obviously you have heard them yesterday. So we have Kumar Vivek, whose rank is 253. He is from Patna, Bihar, and he has completed his Bachelor's of Engineering in IT in BITS Ranchi, that is Birla Institute of Technology, Ranchi. We should know, or I would like to tell you this, that he is a topper in interview. He has scored 206 marks out of 275, so that's a huge achievement. And his optional is Sociology. Then we have Naveen Kumarji. His rank is 324. He is from Rajasthan. He has completed his bachelor's in bachelor's in technology in IT. His optional is political science, and he has secured this score in his fourth attempt. Then we have Vishnu Kumar, whose rank is 506. He's from Delhi. He has completed his BTech in 2012, and he's currently working as assistant manager at Airport Authority of India. And while working, he has secured this rank, and his optional is also sociology, and he has scored quite decent marks in sociology options. I'm going to ask you, three of you, that first let us discuss this. What was your strategy in brief? What was your basic strategy for prelims and for mains? As far as strategy is concerned, first thing is to keep it simple. There will be lot of noise. You'll be hearing from lot of people. But ek cheez do maine seekha hai. First, I'd like to tell you that this was my last attempt, sixth attempt. And I have been preparing since 2012. So I have had many failures. And what I can tell you are some of the learnings that I've had from my failures. So sabse pehle ye cheez, to keep it simple and for each his own. Har kisi ka alag alag strategy ho sakta hai, and everyone can excel with their own strategies. So don't worry if someone else is following something else. Just know that you are doing things in a proper manner, aur aap agar usko honestly kar rahe ho, then you'll be able to do good. So as far as the examination process is concerned, I believe, first of all, you need to have a look at the syllabus. Ki prelims mein what is going to be asked. So for that, you can have a look at some of the previous year's questions that are there. For mains, you need to go and first see the syllabus and then learn the syllabus. And secondly, you have to understand each and every word that is being given there in the syllabus. Wo bahut zyada important hota hai. Because you can have multiple sources, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि उस source से आप क्या पढ़ रहे हो, उस source से आपको क्या benefit मिल रहा है. So until and unless you know the things that are there in the syllabus that is going to be asked, that is the demand of UPSC, you'll be in a lost world. जो मैं शुरुआत में था, I did not know the syllabus and I was just studying things. But later on, things started improving and converging only when I understood what is required of me from this examination. So this is important. And as far as the final stage is concerned, I'll tell you that this is a personality test. This is not a knowledge test. And this was conveyed to me at a very later stage, because at one point of time, I scored a dismal 140 in interviews. But later on, I believe maybe my personality improved that I was able to secure good marks in interviews. So it is a personality test, and what is being asked for you to be. You should be a thinking person. You should have critical ability. You should not take things down just in a manner that it is given to you. You should understand things before digesting. So for that to have, you should be having your eyes and ears open for any information that is coming your way. Aajkal kya hota hai? Information is a new form of censorship. आपके पास बहुत सारे इन्फॉर्मेशन होते हैं. देर आर ऑनलाइन रिसोर्सेज, देर आर मल्टीपल बुक्स दैट यू नीड टू रेफर टू. बट इन्फॉर्मेशन को क्रिटिकली एसिमिलेट करना, डेट इज़ वेरी मच इम्पॉर्टेंट. एंड सेकेंडली,
confidence and energy, these are two things that you need to have throughout this process. Aap ek part-time effort ke saath ye exam crack nahi kar sakte. At least for me, that was not possible with my part-time efforts. Main bahut zyada sincere nahi tha in the beginning. And someone quipped that when I was good, I was not sincere, but when I was sincere, I was not good. So, aapko shuruaat se hi sincerely har cheez ko karna padega. And for that to have, just make sure that whatever you do it with 100% sincerity. Kisi ko dikhane ke liye padhai nahi karni hai, aapko apne liye padhai karni hai, aapko apne personal development ke liye padhai karni hai, aapke apne knowledge base ke horizon ko इम्प्रूव करने के लिए पढ़ाई करनी है. सो एग्जामिनेशन इज जस्ट अ पार्ट ऑफ द सक्सेस दैट यू माइट अचीव फ्रॉम फॉलोइंग दिस प्रोसेस. इफ यू डू इट यू विल बिकम अ बेटर पर्सन एंड एग्जामिनेशन एंड क्रैकिंग दिस एग्जामिनेशन बिकमिंग अ टॉपर इन दिस एग्जामिनेशन वुड बी वन ऑफ द इनएविटेबल आउटपुट्स ऑफ फॉलोइंग दिस. सो दीज आर सम ऑफ द ब्रॉड कॉन्टोर्स ऑन विच आई वुड लाइक यू टू पे एम्फोसिस ऑन. एंड अदर देन दैट एज एंड व्हेन थिंग्स आर रिक्वायर्ड आई विल बी सजेस्टिंग टू यू सम ऑफ द स्ट्रेटजीज दैट आई फॉलोड. थैंक यू. My name is Vishnu Kumar and I come from Delhi. I have secured 506 rank in this year's examination, civil services. First of all, I would like to tell you that the basic mantra for civil service preparation is keep the sources and resources minimum and revision is the key. You need to revise maximum multiple number of times. That is the most important thing. And apart from that, there is a need of test series. You need to take test series for every part, be it prelims or mains. You need to do the multiple times of multiple number of tests. Maximum number of tests as you give, you will be getting more confidence. You need to see that in a civil service examination prelims, you will not be able to be knowing 100% of after 40 questions, you will not be knowing all the questions rightly. So after that, you need to have an elimination strategy for clearing the prelims examination, because day by day the prelims is becoming tougher and the resources shouldn't be kept at minimum. What I followed basically for history, I followed ancient history by R.A. Sharma, and for modern history I followed Spectrum. Medieval part I just read Bhakti and Sufi movements from the NIOS books, and for polity I followed Lakshmikant book, that is basically Bible for this polity part. And apart from that, for geography I relied on totally on NCRT books 6th to 12th, and for majorly you need to do multiple revisions of 11th and 12th geography book. And for science, tech and environment, you need to focus on current affairs mostly, but you should have basic understanding, so you can refer Shankar IAS book is very good, and you can also use biology class last four chapters, they are very important. They are telling about ecosystems and ecology, all these things. So you can refer that, and apart from that you can choose any one good newspaper and read it daily, particularly the editorial part. It builds your perspective for the examination part. And you need to be aware, means everywhere you will be seeing loads of information, so you need to see that how much information you need to keep with yourself. You cannot learn everything, and you cannot go lot deep. So you need to see that for prelims it is a scope, like you need to read a wider sources, and for mains it is kind of depth, means you need to have understanding. Analysis is very important key. So for that, after working for 4 to 6 months reading basic books, you will get information about how to go in the mains. So first of all, what I will say that for prelims and mains, make a mixed strategy. So some parts for mains are basically different from the prelims part, like ethics is not there in the mains prelims. So for ethics, you can follow lexicon book is there. So you see all the terms which are mentioned in the syllabus, and make your own examples and make your own definition what you can see of, like objectivity, neutrality. Some facts will be there, but you need to develop your own perspective, how you see that term as, and how you have applied these things in your life. So that will be giving a unique answer in your mains examination. And apart from that, for personality, as you come into the civil service preparation, every time you are developing your personality only. So after you clear the mains, you need to basically read a lot of sources, basically newspapers. You can widen your perspective, and you will be excelling that examination. But what I can see is that the basic mantra again will be minimum resources and maximum revision, and to do a lot of test series,
And after that, what you can do is, one thing is required, consistency is very important. You need to give minimum number of hours daily. There is not like that one day you are giving 10 hours and next day you are skipping that thing. At least consistently you need to give 3 to 4 hours minimum daily. After that only you can think of succeeding in this examination. So my success mantra will be this only. Thank you. Good evening to all of you. As told by the Vivek and Vishnu, the book list remains the same for every topper, but it depends how you are studying, what inputs you are gaining from that. My advice to you is that this examination basically requires your analytical band of mind and how you are able to see the things from holistic perspective, including all sections of society. Your perspective would be of the whole the world and India's different sections and sectors, such as economy, history, everything from the bookish kind of knowledge. But you need to be implemented in how you're going to be implemented in real life when you would be joining the services. So you have to think when you are studying the source from that perspective. Other than the book list he suggested, I would say that do not burden yourself with too many sources. You need to understand that it's just a competitive examination. You do not have to do the PhD. Nobody would going to award you if you will not be selected and you say to them that I have read so many sources. Personally, I have read more than 40 books for political science, as my background is from engineering sources. I thought that the more I read, the more I able to gather knowledge and my score would be exceptional in political science. But that was not true. Since last two times, my score in political science was just average. While the students who are studying just for the 6-7 months, they are scoring very good. So it itself shows that it does not require you to read too many sources. And the reason is that in mains time, you just have 7 minutes to answer the question. You have to look at the question. You have to recall from where the question has been asked, what you have to be, what content you would be putting into that answer, how you will be phrasing that answer. So it's very tricky task. You have to be ready with your, ready with your answers before even entering the examination hall. That can only be happen when you are reading the limited source. So keep your sources limited, and the sources are like NCERTs along with the newspaper and one reference book. Do not go beyond one reference book. You just have to be read to clear the exam, not to accumulate the knowledge and to be build a mountain of knowledge to show off somebody. So keep this thing in mind. You just need to have that competitive edge of a competitive bend of mind from the perspective of exam. Second thing is about this exam itself is a very tiresome process. It takes you requires to study for 9 to 10 months before the exam. Then the exam itself goes for a year. So it's a required minimum. If you are clearing it in the first time also, then also required for 2 whole years to devote yourself. So you need to maintain that kind of energy which you have, with which you have started at the starting at the beginning. And third thing you need to understand is that all the three phases of the exam requires a different kind of knowledge, different kind of personality from you. Prelims requires you to have an understanding of the questions, to have your factual knowledge, how you will be eliminating the questions. From the preliminary examination, I would say, after reading all the sources, like the NCERTs, reference books, current affair, any one magazine, whichever you prefer, after that you need to practice as many test series, as many test papers you can do. 30-40 would be good. If you do less, that's also fine. But just try to practice last year questions also, and just have not only just practice the question, but have to think how you going to eliminate the answer. Because even the top scorer in the preliminary examination would not be knowing more than 40 or 45 questions. I myself scored this time 120 marks. This is a decent score. But I was also not knowing more than 40 questions. So after that, how you have to push yourself while attempting 80-90 questions is that to eliminate the options. And how you're going to do that and how you're going to develop that skill is to eliminate the options. That this will not be possible in any case. And now I'm left with only the two options and I'm going to take that intelligent guess over here. So only by doing this, you will be able to
clear the preliminary exam. Otherwise, it would be very difficult to go with 100% surety in 60-70 questions, which requires the minimum. For mains part, I would say the book list again remains the same. You have to focus on optional, which becomes crucial since 2013 when there's only one optional. Other than that, to understand what the examiner requires, what the examination process requires in mains, you can just look at the toppers' answers, toppers' test copies from the various coaching institute. That will provide you the understanding how they are writing the answers, what content they are putting into that particular question. Just try to think what would you have written in that question, what the toppers are writing, the way they are writing, either it be in the point format, some are drawing some diagrams, some are including some other facts, some flow chart or some other kind of things. So you just have to look at their answer sheets for all the subjects, geography, polity, ethics and everything, and try to understand how the question itself being attempted. Almost 40 to 50% of your content would remain the same. If in any case, if there is a question on agriculture, everybody would be knowing the same committees, the same committee's name would be put up in any question of agriculture. So you just look at the topper's copy, how they are writing, then try to write as many test series in the mains, try to build up your speed and to improve your content. For personality test, Vivek already told you, he's the master in interview process. This time it's a brilliant score, 206 he has scored. Other than that, I would say what he have said, just have a sense of humor. Just try to understand the moment you enter into the that interview room, your interview have already been started till the time you come out. So just have that kind of framework and be in the state of mind. That's all. Okay, I just want to pin down to mains part for the first session here. So I want to ask, what was your strategy in dealing with the paper's ethics, and particularly I want to ask how you handled case studies in ethics? For ethics case studies, first of all, पहले तो आप बहुत सारे case studies को देखो. आपको structure और के पहले आपको पता होना चाहिए कि आपके दिमाग में उसका answer क्या है. कोई भी question आता है तो आप as a thinking person उसके बारे में क्या सोचते हो. जस्ट फॉरगेट कि आप उसको किस तरीके से स्ट्रक्चर करोगे, स्टेक होल्डर अप्रोच लगाओगे, डायग्राम क्या बनाओगे, ये सारी चीज़ें नहीं. सबसे पहले स्टार्ट करने के लिए आपके पास एक एथिकल बेंट ऑफ माइंड जब आपके पास हो जाता है कि आपको पता है कि वैल्यूज़ क्या है, क्या एटीट्यूड रिक्वायर्स है, व्हाट आर द एप्टीट्यूड्स, बहुत सारे जो भी एथिक्स के कंटेंट हैं जो आपको चाहिए जानने के लिए, जब आपको वो चीज़ें पता चल जाती हैं, उसके बाद आप जब सोचिए क्वेश्चंस को देख के कि आप क्या करिएगा, कि किसी सिचुएशन में आपको किसी डिलेमा सिचुएशन आपको दिया गया है, हाउ वुड यू डील विद दैट. तो जब आप उसको एक तरीके से समझते हो, फिर देखते हो कि हाँ मैं सही जा रहा हूँ, क्या मैंने सारे ऑप्शंस को इवेल्युएट किए हैं या नहीं किए हैं, आर देयर सम ऑप्शंस विच आर लेफ्ट अनटच्ड. ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम देन यू विल अंडरस्टैंड दैट हाउ यू आर थिंकिंग अर्लियर एंड हाउ यू आर थिंकिंग नाउ इज एंटायरली डिफरेंट बिकॉज यू हैव गेन्ड पर्सपेक्टिव through the process of learning and thinking about it. तो ये पहला step है. उसके बाद then comes the structuring part. For structuring part, there are several approaches. For those approaches, you can refer to obviously the topper's answer sheets, you can refer to the classroom notes, you can refer to some of the notes that are available in the market, and then accordingly with your content, you can structure your answer. लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात, अर्लियर व्हाट आई यूज़ टू डू, आई वाज मोर फोकस्ड ऑन स्ट्रक्चर, तो मुझे उतने ज़्यादा एथिक्स में नंबर नहीं आते थे. दिस टाइम आई वाज मोर फोकस्ड ऑन कंटेंट, कि क्या इसको मैं सही से इस क्वेश्चन के आंसर को कर पा रहा हूँ या नहीं, एंड दोज स्ट्रक्चर थिंग दे इनएविटेबली कम आफ्टरवर्ड्स. तो ज़रूरी है कि आप सारे वैल्यूज़ को समझ रहे हो, आप सारे डिलेमास को समझ रहे हो, आप जान रहे हो कि कौन कौन से स्टेक होल्डर्स उसमें इन्वॉल्व हैं या नहीं है, क्या आपने सबको ड्यू अटेंशन दिया है या नहीं दिया है, और इस तरीके से एक होलिस्टिक अप्रोच जो होता है किसी भी सॉल्यूशन के लिए, तो वो होलिस्टिक अप्रोच के साथ अगर आप सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हो, देन इफ़ यू आर हैविंग गुड स्ट्रक्चर, यू विल डू वेरी गुड इन केस स्टडीज. एंड आई थिंक विष्णु विल एड मोर पॉइंट्स टू दैट. You want to ask about case studies only, or the first part, paper on ethics, paper for ethics? Yeah, you can answer both the part. Yeah. Okay.
For ethics, I followed the lexicon book. As I already told that lexicon book is one of the most important for ethics. Basically, what you need to, first of all, you need to see the syllabus. There are a lot of terms are there, like compassion, objectivity, neutrality, and a lot of terms which are required for a civil servant. In his services, he will be requiring all these things later part of his career. And what you can do is, first of all, read the syllabus and make a basic definition of all the terms. So for that, you can take help from the internet also, and there is lexicon book already I told. And you, what you can do, there are some articles, sometimes they are coming in the newspapers. They are dealing with some ethical dimensions, like some bureaucrats have done something. So you can take example from that. Some situation questions are there. And what you can do, one more thing is like that ethics paper has been started after 2013 only. So past 6 to 7 years, you can see the ethics papers, like which case studies have been asked, on which topic they are asking their question. Because some case studies are requiring their persuasion skills is required. Some are require thinking about compassion skills. You need to know that the case study is revolving around what the terms it is asking about. Because as you are reading multiple number of case studies, because basically example will be from the previous year question papers only, from 2013 to 2018. So you are having 5-6 years of case studies you can see. And apart from that, various coaching institutes are also releasing various case studies that are built on that only. And you can see that what methods other topper are applying while solving the case studies, and you can devise your own approach how you will deal with the case studies. Because at the end, you need to be following a structured approach for solving every case study. Because as an administrator, you will be facing these dilemmas for your whole career. Just solving in the examination will not give you that kind of bent. Because in later part of your career, you will be daily encountering these kind of problems. So right now you are just doing the writing part only. But you need to build that level that sometimes I suppose I'm coming into that situation, what action I will take. So that will come after experience only. So what I will suggest that you can take help from, I followed one Civils Daily website is there. So they are providing around 50 case studies they are provided. So I have read from that case study source. And apart from that, previous year UPSC case studies, you can take help from that and make your own strategy for this thing, ethics. Thank you. Just two add-ons. First of all, you can go and search for blog of DK Balaji. I think he has scored one of the highest marks in ethics till now. So you can go and refer to some of the suggestions that he has given. Ek to ye hai. And secondly, aap ethics ke syllabus ko uthao. Har ek word ko ek jagah likh lo. Aap ye dekho ki har ek word ke bare mein aapko kya pata hai. Hota kya hai ki bahut sare words ki jo meaning hai aapke dimag mein, wo same hogi. But aisa nahi hai. There are some fine nuances that you need to know. और उसको फिर आप नेट से सर्च करो या किसी रेफरेंस बुक से सर्च करो, और जब आपको सर्च हो जाता है फिर यू ट्राई एंड आस्क योरसेल्फ सम ऑफ द एग्जांपल्स फ्रॉम योर ओन लाइफ और सम ऑफ द एग्जांपल्स फ्रॉम अदर्स लाइफ. तो ये करके आप अच्छे से हर मीनिंग को समझ जाते हो, और किसी भी वर्ड और किसी भी टर्म्स के बारे में आप बहुत ज़्यादा जब सोचते हो तो चीज़ें जब आपके आसपास हो रही होती हैं, आपके लाइफ में हो रही होती हैं, या चीज़ें जब आप न्यूज़पेपर में देखते हो तो आपको समझ में आ जाएगा, हाँ दिस थिंग कैन बी ब्रैकेटेड इनटू दैट कैटेगरी. एंड वंस यू आर एबल टू डू प्रॉपर कैटेगराइजेशन ऑफ स्टफ दैट यू आर सीइंग इन योर डे टू डे लाइफ, देन यू विल बी एबल टू डू गुड इन एथिक्स. दूसरी चीज़ और कि यू कैन फॉलो सम ऑफ द लीडर्स and their lives, like Mahatma Gandhi, he is like holy grail for ethical understanding. So, unke bare mein, unke lives ke bare mein, some of the messages that he has given in his life, wo cheez. Uske alawa, you can follow many leaders and some of the stuffs that they have said for public governance and others alike. Us cheez ke bare mein bhi aap dekh sakte ho, samajh sakte ho, aur apne knowledge base ko improve kar sakte ho. So I would like to add few more points. First thing is that you need to understand that in order to score very good marks in ethics, you have to be very sound with the case studies. Unless and until you score very good in case studies, your ethics score will not go up. So first thing is that you need to be very sound with the case studies. But for that, to be good in the case studies, you need to have the understanding of the concept very good. So in order, so that you can incorporate that
terms that theoretical knowledge in that case study. So try to do that first, to integrate that theoretical knowledge which you have studied in the first part in the case study. Second thing is about in case studies, sometimes you just been looking at the crux of the problem, but that is not sufficient. You need to be looking at the peripheral issues also. Like last year, a question tha jisme there was an accident happened, you were going for your UPSC interview, and what will you do? So mostly what the students have written is that we will be taking him hospital, providing him first aid and all these things. But you need to understand that there is accident happened, you need to inform the police also, and your interview is also crucial. So these kind of other peripheral issues also need to be included. That will give you an add-on marks, and that will make a big difference when you will be totaling in the ethics. The sources remains the same. You need for if still you feel that you are not getting very good marks, you again look up the test copies of the toppers. They are very good source for the mains answer writing. Trust me, they help you more when you see how you improvement you can make to clear your self doubts and other things. That's one more add on. Sorry, थोड़ा देर से आया. जब आप ethics का paper लिख रहे होते हो ना, पहले दो तीन क्वेश्चन पेपर का और पहला केस स्टडी, ये बड़े अच्छे से करना. दो तीन मिनट एक्स्ट्रा लग जाए तो लग जाए, ये आप बहुत अच्छे से करना. आई थिंक दिस विल इम्प्रूव योर मार्क्स, क्योंकि ये मेरे साथ हो चुका है. तो आई गेस पहले दो तीन क्वेश्चन और पहला केस स्टडी, ये थोड़ा अच्छा से कर लेना तो ज़्यादा सही रहता है, बेटर नंबर आता है. थैंक यू. ओके, थैंक यू. डू यू हैव एनी क्वेश्चंस? यस विवेक सर, आई एम ऑल्सो फ्रॉम बिहार, जमुई डिस्ट्रिक्ट. So I especially came to meet you, and I would be appearing for examination in 2020. And what I would like to know is that I have already taken a guidance of 1 year from the same class. And is it really necessary to take a comprehensive course for GS section again? Or if we know that what we have to study and we are already proceeding in right direction, then do we need to join the class for GS section? भाई पहले सर तो मत बोलो यार, एक ही है अपन, ठीक है? तो ऐसा कुछ नहीं होता है कि क्लास करना ज़रूरी होता है. सबसे बड़ी दिक्कत हमें ये आती है कि हमें पता नहीं होता है कि कहाँ से हमें रिसोर्स कौन से चाहिए, कौन सा गाइडेंस होता है. और दूसरा ये कि दूसरा कर रहा होता है तो हमें लगता है कि हो सकता है उसको कुछ ज़्यादा अच्छा से क्लास में बता दिया जा रहा हो जो कि हम मिस आउट करेंगे. तो ये जो इनसिक्योरिटीज़ होती है ना, ये इनसिक्योरिटीज़ ही के कारण ही हम बहुत ऐसी सारी चीज़ें करते हैं जो हर्ड मेंटेलिटी वाली चीज़ आ जाती है. तो ज़रूरी नहीं है कि आप किसी चीज़ की क्लास करो, बिकॉज़ बहुत सारे ऐसे रिसोर्सेज हैं जो कि ऑनलाइन अवेलेबल हैं. बहुत मेंटोर्स ऐसे हैं हु कैन गिव यू गाइडेंस. देर आर मेनी सेलेक्टेड पीपल हु कैन ऑल्सो गिव यू गाइडेंस इफ़ यू अप्रोच देम. तो इफ़ यू आर नॉट कम्फर्टेबल एंड इफ़ यू डो नॉट, इफ़ यू थिंक दैट योर टाइम वुड नॉट बी सफिशेंटली यूटिलाइज बाई ज्वाइनिंग सम क्लासेस, यू कैन स्किप इट. बिकॉज मैंने जीएस की क्लास नहीं करी थी, मैंने ऑप्शनल की क्लास करी है पर मैंने जीएस की कोई क्लास नहीं करी है. तो आप बिना क्लास किए हुए भी बहुत अच्छे से कर सकते हो, एंड यू कैन सी एग्जाम्पल्स. देर आर मेनी पीपल हु हैव नॉट टेकन एनी क्लासेज एंड दे हैव एस्ड दिस एग्जामिनेशन. सो ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं होता है कि आपको क्लास करना ही होता है. ये बस वही हार्ड मेंटेलिटी, हमारी इनसिक्योरिटीज़ होती हैं, इसके कारण ही वी फॉल प्रे टू ऑल सच थिंग्स. तो क्लास करना कोई ज़रूरी नहीं है मेरे ख्याल से. विवेक जी, इसमें मैं एक ऐड करना पूछना चाहूँगा. So in this case, अगर for example we are in Pune right now, so in this case अगर class में रह के जो competitive spirit मिलता है, या फिर we are always on our toes कि हमें ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, क्या वो miss नहीं हो जाएगी क्या फिर? सर मुझे लगता है ऐसा कि अगर हर चीज़ आपको अपने अनुसार करनी चाहिए और आपके time permit अगर आपको करता है, then you can go for classes. But it should not be mandatory. Yeah, and it is exactly. Not a handicap if you are not joining any classes. Okay, okay. First thing. Second thing, as far as competitive spirit is concerned, I think the first competitive spirit is to decide about sitting for this examination. Exactly. Agar aapne decide kiya hai, then you have fought some of the things that are there in your mind, the doubts you have. Exactly. And once you are overcoming that, then you, obviously you are competing. So it should not be a handicap. It should not be mandatory. Yeah. Yes, it helps. And if you are able to do it, all the better. Yeah, yeah. Thank you. Yeah, yeah, please. ये self doubts जो आते हैं कि हम कर पाएंगे कि नहीं, मैं सही direction में जा रहा हूँ कि नहीं जा रहा हूँ, ये
यही ये चीज़ शो करता है कि आप कम से कम थॉट प्रोसेस तो रख रहे हैं अपना, वरना अगर आप पढ़ ही नहीं रहे हैं, घूम रहे हैं आराम से, कुछ कर ही नहीं रहे हैं, तो आपको इनसिक्योरिटी होगी ही नहीं कि मैं सही कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, मेरा एग्ज़ाम भी पास होगा कि नहीं। ये सबको होता है अनलेस एंड अनटिल यू सी योर नेम इन द लिस्ट। जब तक नहीं आ जाता तब तक सब ऐसे लगता है कि पता नहीं कौन जो टॉपर्स होते हैं वो क्या ही पढ़ते होंगे, क्या ही खाते होंगे, क्या ही करते होंगे। ऐसा कुछ नहीं है, वी आर जस्ट द सेम, इज जस्ट दैट वी जस्ट क्रॉस द लाइन। एंड तो ये डाउट्स होने बहुत ही अच्छी बात भी है, क्योंकि ये आपको एक आपके अंदर कॉन्शियसनेस रखता है कि आप एग्ज़ाम के लिए फ़ाइट कर रहे हैं, आप सही डायरेक्शन में हैं, ये यही चीज़ शो करती है। तो ऐसा कुछ नहीं है। दूसरी चीज़, आप कंफर्टेबल रहिए अपनी पर्सनैलिटी के साथ। बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको ये लगता है कि एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए बहुत साउंड एकेडमिक बैकग्राउंड चाहिए, या मैं हिंदी मीडियम से हूँ, अब मैं इंग्लिश मीडियम से अपीयर हो रहा हूँ, मीडियम एक बहुत बड़ा इशू है। पर आप अपनी पर्सनैलिटी के साथ अगर आप कंफर्टेबल रहेंगे तो आप आराम से स्कोर कर सकते हैं। बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने तमिल लिटरेचर या तमिल लैंग्वेज के साथ भी टॉप किया है, बहुत से ऐसे जिन्होंने हिंदी मीडियम के साथ टॉप किया। तो मीडियम कोचिंग करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, मेरा सोर्स सही है कि नहीं है, ये सारे डाउट जब तक आप लिस्ट में नहीं आ जाते तब तक रहेंगे आपके पास। इसमें चाहे आप कितने भी टॉपर्स के स्पीच सुन लें, हमारे जैसे बहुत सारे आके यहाँ पे बैठ के आपको लेक्चर दे के चले जाएंगे, पर आपको अपनी पर्सनैलिटी के साथ कंफर्टेबल होना पड़ेगा, आपको अपने सोर्सेज से सेटिस्फाई होना पड़ेगा। ये बहुत फैसिनेटिंग है, जब नया सोर्स आता है आप सारा कुछ नॉलेज यहाँ पे एक्वायर नहीं कर सकते, एक्यूमुलेट नहीं कर सकते। यूपीएससी एक ओशन की तरह है, आप नहीं उसमें सारा कुछ लाके उसको पढ़ सकते हैं, बट जितना आपको आता है वो आपको साउंडली आना चाहिए। वो आप मिस्टेक नहीं कर रहे हैं तो आप आज नहीं तो कल क्लियर कर ही लेंगे, एग्ज़ाम ही तो है। कितने इतने सारे अटैम्प्ट आपको मिल नहीं रहे हैं, वो इसीलिए तो है ताकि आप अपनी गलतियों से देख पाएँ, उनसे सीख के कर पाएँ। तो ये डाउट्स होने, कोई इतना वो अनकम्फर्टेबल होने की ज़रूरत नहीं है उनके लिए। ओके के लिए कोई भी सोर्स नहीं मिल रहा ऑनलाइन, स्टैटिक जीके कहाँ से प्रिपेयर करना। और दूसरा सर, करंट अफेयर्स का भी कोई एक पर्टिकुलर सोर्स नहीं आ रहा है, बहुत सारे लोग अलग अलग नोट्स प्रिपेयर कर रहे हैं, तो उसमें कंफ्यूजन है। Okay, what I'll do is I'll just ask you to break it down subject wise. I guess everyone will be requesting to have a book list. वही मैं आपको कहना चाह रहा हूँ कि बहुत सारे sources हैं, जब भी आप नए source को देखते हैं उसमें कुछ ना कुछ नया मिलेगा, तभी वो source है वहाँ पे market में। और ये बहुत ही fascinating है कि उसको purchase करके हम लाएँ और उसको पूरा पढ़ दें शुरू से ला के लास्ट तक। पर यही मैं आपको शुरू से कहना चाह रहा हूँ, आपको PhD नहीं करनी है उस सब्जेक्ट में, आपको जस्ट एग्ज़ाम क्लियर करना है। तो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो बेसिक थिंग्स हैं, वो सारे स्टूडेंट्स जो बाकी क्लियर सही कर रहे हैं PT में या मेंस में, वो आपको भी सही करनी है। और जस्ट उनसे एक दो क्वेश्चन का एडवांटेज लेना है, इतने में आपका प्री क्लियर हो जाएगा। पर इसमें क्या होता है प्री में, कि जो बेसिक जो थिंग्स है वो आप गलत नहीं कर सकते। बेसिक जैसे आप पॉलिटी के क्वेश्चंस को गलत नहीं कर सकते, पॉलिटी यहाँ पे सबके जो लक्ष्मीकांत है सबके टिप्स पे होगी, जो भी PT क्लियर कर रहा होगा उनके पॉलिटी एकदम टिप्स पे है। आप आर्टिकल उनसे पूछिए, वो सारा को सारा बता देंगे आपको, तो वो क्वेश्चन आप गलत नहीं कर सकते। आप इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन गलत करके आप अफोर्ड नहीं कर सकते, वरना आप पीछे आ जाएंगे जो नॉर्मल क्वेश्चन है जो हर एक स्टूडेंट कर रहा होगा। पर आर्ट एंड कल्चर है, एनवायरनमेंट है, इनके लिए कोई पर्टिकुलर सोर्स नहीं, आप कुछ भी पढ़ सकते हैं ऑनलाइन या ऑफलाइन। कोई शंकर IAS पढ़ता है, कोई सिर्फ करंट अफेयर पढ़ के कर रहा है, कोई सिर्फ 12th क्लास की बायोलॉजी के सोर्सेज पढ़ रहा है। तो इनसे कंफर्टेबल रहिए, जो भी सोर्स आप पढ़ रहे हैं सिर्फ एक ही पढ़िए। मल्टीपल पढ़ेंगे वो सेम चीज़ आएगी, आप रिवाइज नहीं कर पाएंगे उतना ज़्यादा, लास्ट में आप उसको रिवाइज कर नहीं पाएंगे तो फिर आप क्वेश्चन को सही से कर नहीं पाएंगे। सेकेंड थिंग, सोर्सेज जो है वो तीन सोर्स हैं। लास्ट ईयर भी बहुत सारे टॉपर्स ने बोला एग्जाम सिर्फ दो ही चीज़ों से क्लियर हो रहा है, जब आप भी क्लियर कर लेंगे तो आपको भी यही लगेगा कि इतना ज़्यादा पढ़ने की जरूरत थी नहीं, रेदर जो आपने पढ़ा है उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने की जरूरत थी। पढ़ना आपको क्या है, NCERT एक स्टैंडर्ड बुक और करंट अफेयर। करंट अफेयर की कोई भी मैगजीन ले सकते हैं किसी भी कोचिंग की, वो सफिशियंट है। हर एक कोचिंग वाले वही जो द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, उनका जिस्ट जो होता है वो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। जो आप जिसके साथ, जिस भी कोचिंग के मटेरियल के साथ आप कंफर्टेबल हैं उसको पढ़िए। NCERT 6 से लेकर 12 तक वो आपको बहुत ही थोरो होना पड़ेगा उनके साथ। इवन इफ़ यू आर गुड इन विद लक्ष्मीकांत, मैं आपको फिर भी एडवाइस करूँगा कि जो बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं जैसे डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स की आप बुक पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि ये तो मेरे सामने एकदम बच्चे वाली बुक है, पर उससे जो क्वेश्चन आए हैं लास्ट ईयर एक दो क्वेश्चन है वो बाकी लक्ष्मीकांत पढ़ के आप आंसर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एग्जैक्ट स्टेटमेंट पिक किए जा रहे हैं और ऑप्शंस जो हैं UPSC में वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड तरीके से डिज़ाइन किए हुए हैं, तो उनको आप एलिमिनेट नहीं कर पाएंगे। आपको सब कुछ सही लगेंगे चार ऑप्शन जब पढ़ेंगे तो सारी NCERT 6 से 12 तक जो जो सिलेबस में इंक्लूडेड है, और एक एक स्टैंडर्ड बुक, एक एक स्टैंडर्ड बुक का मीन्स है कि पॉलिटिकली आप लक्ष्मीकांत पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री के लिए आप स्पेक्ट्रम की बुक पढ़ रहे हैं,
एंशियंट के लिए आप जो एनसीईआरटी आती है वो, एनवायरनमेंट के लिए आप शंकर आईएएस पढ़ सकते हैं, वो थोड़ा सा लेंदी है, बट अगर आप उसका जो एंडेंजर्ड स्पीसीज और वो है उस वाले चैप्टर को हटा दें, बाकी जो क्लाइमेट चेंज एंड बायोडाइवर्सिटी और जो एग्रीकल्चर वाले चैप्टर्स हैं वो पढ़ लीजिए, करंट अफेयर कर लीजिए, ट्वेल्थ क्लास की बायोलॉजी का सेकेंड पार्ट जो है वो, उसके अलावा इकोनॉमिक्स में अगर आप टर्म्स के साथ बहुत ही अच्छे से आपको पता है बैंकिंग के जो टर्म्स हैं, रेपो रेट ये सब, और जो फाइनेंशियल मार्केट से रिलेटेड, आरबीआई से रिलेटेड ये आपको पता है, वो आप जो टाटा मैकग्रा हिल की जो बुक आती है रमेश सिंह की वो उससे कर सकते हैं। इकोनॉमिक सर्वे फिर आपको साउंड होना पड़ेगा, बजट आपको पता होना चाहिए, उसके बाद में करंट अफेयर, इकोनॉमिक्स के जो क्वेश्चन हैं वो करंट अफेयर बेस्ड हैं। उसके अलावा आर्ट एंड कल्चर, आप नितिन सिंघानिया के जो क्लास नोट्स आते हैं वो पढ़ सकते हैं, यही सोर्सेज है, सारे टॉपर्स यही पढ़ते हैं, बस ये कि उनकी अंडरस्टैंडिंग उन सब्जेक्ट्स की काफ़ी अच्छी होती है तो वो आंसर करके उसको क्लियर कर लेते हैं। ज़्यादा बर्डन मत कीजिए पर अपने आप को बहुत ज़्यादा सोर्स लेके। करंट अफेयर्स के लिए दिस इज़ अ बोरोड थिंग, एक मेरा फ्रेंड है हु हैज़ बीन कंसिस्टेंटली स्कोरिंग 450 प्लस इन मेन्स इन जीएस, तो वो क्या करता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल वो उसने मुझे ये बताया था कि सेल्फ रिलायंट होना बहुत ज़रूरी है। हम क्या करते हैं कि शॉर्टकट के पीछे बहुत ज़्यादा भागते हैं। शॉर्टकट्स क्या होता है, मैगजीन्स कोई, हम क्योंकि न्यूज़पेपर हर दिन पढ़ना, हर दिन स्लॉग करना 1.5 आवर्स, इट टू टायरसम, तो वी जस्ट ट्राई एंड फाइंड द शॉर्टकट्स, द इजी रूट। उसके लिए बस महीने के अंत में गए, मैगजीन उठाई, पढ़ डाला, अपने आप को एक फॉल्स सेंस ऑफ अकॉम्प्लिशमेंट दे दिया कि हाँ इस महीने का हमारा करंट अफेयर्स खत्म हो गया। ऐसा नहीं है, सबसे पहले सबने साइंस तो पढ़ी हुई है, स्टैटिक फ्रिक्शन जो होता है वो रोलिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा होता है, तो किसी चीज़ को स्टार्ट करना थोड़ा कठिन होता है शुरुआत में, बट वंस यू डू इट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम थोड़ा ईज में आप आ जाते हो। तो न्यूज़पेपर मुझे ऐसा लगता है कि आपको पढ़नी चाहिए नो मैटर व्हाट, क्योंकि वो आपका खुद का एफर्ट होता है। आप जो न्यूज़, जो करंट अफेयर्स के मैगजीन्स होते हैं वो दूसरों ने पढ़ा हुआ होता है, उन्होंने अपने एफर्ट को अपने अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से वहाँ दिया हुआ है, वो आपका एफर्ट नहीं है, तो आप जो वो बंदा जानेगा उससे आपको कम आएगा, ये तो पक्की बात है। तो आप ये कर सकते हो कि स्टार्ट हैबिट ऑफ रीडिंग न्यूज़पेपर्स, चाहे आप थोड़ा टाइम लगाओ या ज़्यादा टाइम लगाओ, शुरुआत में हो सकता है कि थोड़ा ज़्यादा टाइम लगे, कोई बात नहीं है, टाइम लग रहा है तो कुछ ना कुछ फ़ायदा आपका होगा। और दिस एग्ज़ाम इज़ ऑल्सो अबाउट कॉम्प्रिहेंशन, चाहे आपको क्वेश्चन समझना हो, चाहे आपको ऑप्शन समझना हो, यू नीड टू हैव अ गुड कॉम्प्रिहेंसिव स्किल्स, फॉर दैट यू नीड टू हैव द पेशेंस टू रीड, ठीक है। तो इसके कारण आप न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू करो। आप ये कर सकते हो कि करंट अफेयर्स के लिए थरो होने के लिए न्यूज़पेपर में कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जो आपको बहुत बढ़िया लगा तो आपने रख लिया। शुरुआत में क्या होता है, एवरीथिंग सीम्स टू बी वंडरफुल, बाद में जाते जाते कई लोग ऐसा बताते हैं कि शायद पूरे न्यूज़पेपर में शायद 3 या 4 पॉइंट ही होता है जो उनके काम का होता है, तो बट इट कम्स ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, ये शुरुआत में नहीं होगा। तो आप पढ़ोगे, आपको लगेगा बहुत सारे आर्टिकल्स बहुत अच्छा है, कीप इट विथ यू, बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो कि आपको चाहिए, आपको नहीं आता है, जॉट इट डाउन, टाइम लगेगा, डू इट। फिर आप ये कर सकते हो कि यू कैन गेट सम मैगजीन्स, कोई भी मैगजीन है, आप ये देखो कि कौन से ऐसे आर्टिकल्स हैं जिसके बारे में आपने पढ़ा हुआ है, अपने मन में आप सोचो कि इसके बारे में कौन कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि विच आई कैन रिकलेक्ट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। आप देखो कि हो सकता है बहुत कम आपको आता हो, तो फिर आप उसको फिर अपने एड ऑन्स में कर सकते हो। इसके बाद जितने भी टॉपिक्स हैं जो कि करंट अफेयर्स मैगजीन में दिए हुए हैं, अगर आपने उसको नहीं पढ़ा हुआ है न्यूज़पेपर से, आप उसको न्यूज़ ऑनलाइन जाके उसके बारे में कुछ एक दो आर्टिकल पढ़ लो, ओरिजिनल आर्टिकल्स, रादर देन रिलाइंग ऑन द 4 पॉइंट्स दैट आर गिवन ओवर देयर, आप ओरिजिनल आर्टिकल्स पढ़ो। आप देखोगे अगर हो सकता है कोई ऐसा बिल है, कोई भी ऐसी एक्ट है तो उसके बारे में PIB या PRS वगैरह में आया हुआ है वो चीज़, तो उसको भी जाके ओरिजिनल ऑफिशियल जो वर्जन है उसको भी जाकर पढ़ो। तो इस तरीके से करके आप करंट अफेयर्स करना, ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं पढ़ा, महीने के अंत में जाके करंट अफेयर्स पढ़ लिया, आपको लगा कि एवरीथिंग इज़ डन, हंकी एंड डोरी। आपको ये चीज़ याद रखना होगा कि आपको एक एवरेज स्टूडेंट की तरह अपने प्रोबेबिलिटीज़ को बढ़ाने हैं। देर आर फ्यू ब्रिलियंट चैप्स हु जस्ट डू इट एंड क्लियर इट, बट मैं इफ़ आई एम एड्रेसिंग एन ऑडियंस, आई विल बी एड्रेसिंग एन ऑडियंस लाइक एन एवरेज स्टूडेंट। तो मुझे ऐसा लगता है कि आपको वो करने चाहिए जिससे आपके प्रोबेबिलिटीज़ जो हैं, चांसेस जो हैं वो इंक्रीज़ हो जाते हैं। कुछ नहीं करके भी 10% 1% ऐसे बच्चे होते हैं जो कर लेते हैं, बट यू कैनॉट थिंक योर सेल्फ टू बी दैट लकी और दैट इंटेलिजेंट टू बी लाइक दैट। सो ये आप करो, थोड़ा सा न्यूज़पेपर पढ़ना
मैगज़ीन से लेकर मैगज़ीन में जो आपने नहीं पढ़ा हुआ है उसको फिर ओरिजिनल आर्टिकल्स पढ़ना, थोड़ा सा मेहनत इसमें करना पड़ेगा, बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम यू फील दैट दैट इन्वेस्टमेंट दैट यू डिड इन टर्म्स ऑफ एफर्ट वॉज वेल वर्थ इट. सो दिस इज़ आई थिंक माई एडवाइस एंड आई थिंक यू शुड ऑल्सो डू इट. थैंक यू सो मच विवेक, दैट वॉज वेरी कॉम्प्रिहेंसिव एंड दैट वॉज वेरी नीडेड एक्चुअली. Lot of student want shortcuts, right? So that is why I want to ask this question. So people here don't exactly give that attention to answer writing part. So I just want to ask three of you, what would you like to add on it? आंसर राइटिंग के बिना आपका एग्ज़ाम निकलना बहुत ही टफ है. उसके पीछे तीन रीज़न है. पहला ये कि आपने बहुत कुछ पढ़ा होता है और उतने को सात मिनट के अंदर रिकॉल करके आंसर वहाँ पे लिख देना बहुत ही ट्रिकी टास्क है स्टार्टिंग में. सेकंड इज़ स्पीड. आपको तीन घंटे अगर एक बार ही आपने लिखना शुरू किया है पेपर मिलते ही, तो जब तक तीन घंटे बाद ही आप अपना गर्दन को या अपने हाथ को उठा पाएंगे तभी आपका पेपर कंप्लीट होगा, वरना नहीं होगा. और तीसरा रीज़न है कि जो सिलेक्शन और रिजेक्शन का जो मार्जिन है वो बहुत ही नैरो है, जो विंडो है वो बहुत ही नैरो है. यहाँ पे एक एक मार्क्स में आपकी 10 रैंक इंप्रूव होती है, 10 रैंक नीचे चली जा रही है, तो बहुत ही मतलब मार्जिन बहुत ही कम है. तो इन तीन चार रीजन्स के कारण आपको मतलब आंसर राइटिंग को प्रैक्टिस करना पड़ेगा. पर आंसर राइटिंग जब आप स्टार्ट करते हैं उससे पहले जो मैंने बोला कि आप पहले टॉपर्स को देखिए कि वो उस आंसर्स को लिख कैसे रहे हैं. ऐसे आप लिखेंगे आपका आपको लगेगा कि आपको अच्छे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, फिर आप डीमोटिवेट होंगे और फिर हो सकता है आप डिप्रेशन में भी आ जाएँ कि ये क्या हो रहा है. जैसा मेरे साथ हुआ था शुरू में कि मैं लिख क्या रहा हूँ, ये तो आ ही नहीं रहा है, दो लाइन के से आगे तो अपन लिख ही नहीं पा रहे हैं, तो फिर कर क्या रहे हैं. तो पहले टॉपर्स को देखिए कि वो क्वेश्चंस को कैसे लिख कैसे रहे हैं, क्या क्या स्ट्रेटजी फॉलो कर रहे हैं. बहुत ज़्यादा इसमें आपको क्रिएटिव होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही ये मैकेनिकल प्रोसेस हो गया है अब. क्योंकि सात मिनट में आंसर लिख रहे हैं तो पहले से आपको रेडी रहना पड़ेगा अपने पॉइंट्स के साथ, अपने आंसर्स के साथ रेडीमेड. वहाँ जाके सिर्फ आप उसको वापस रिपीट कर सकते हैं. पॉइंट फॉर्मेट में आप आंसर लिखोगे तो आजकल बहुत सब मतलब यही फॉलो कर रहे हैं. आंसर राइटिंग का भी पर्टिकुलर फॉर्मेट आपके पास रेडी होना चाहिए. इन्फॉर्मेशन आपके पास हर एक चीज़ की डेफिनेशन जो वो रेडी होनी चाहिए. हर एक जो स्कीम आई है उसकी, जैसे स्मार्ट सिटी है, तो आपके पास पहले से ही रेडीमेड इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए कि कुछ भी स्मार्ट सिटी पे क्वेश्चन आए रिलेटेड टू कि उसके चैलेंजेस, उसके फेलियर्स, उसके कुछ भी रिलेटेड, तो इंट्रोडक्शन आपके पास रेडी होगा कि स्मार्ट सिटीज़ में ये है. चाहे वो उसका इंट्रोडक्शन से मीन्स कि उसके आप डेफिनेशन वहाँ पे यूज कर सकते हैं, उसके रिलेटेड कोई फैक्ट, उसके रिलेटेड कुछ केस स्टडी, वो आपके पास रेडी है. उसके फिर उसका कंक्लूजन भी पहले से आपके पास रेडी होगा कि स्मार्ट सिटीज़ को इस तरीके से इम्प्रूव किया जा सकता है, ये इसमें चीज़ें इंक्लूड की जा सकती हैं. जो बॉडी पार्ट है वो वहाँ पे आपको थॉट आउट करना है एग्जामिनेशन हॉल में और उसको लिखना है. तो ये जो थिंकिंग प्रोसेस है इसको आपको डेवलप करना है, और वो सिर्फ आप जब टेस्ट पेपर्स लिखेंगे तभी आएगा, वो पहले दिन नहीं आएगा. पहले दिन हो सकता है आप 12 ही क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएँ, 15 ही कर पाएँ, क्योंकि टाइम बहुत कम होता है. आप एकदम बहुत स्पीड से लिखना होता है इसमें, क्वेश्चंस को जस्ट देखते ही आपके माइंड में ऐसे जैसे रोबोट की तरह काम कर रहे होते हैं. तो ये आंसर राइटिंग जितना हो सके उतना करने की ट्राई कीजिए. एक और चीज़ मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा कि प्री से दो महीने पहले, एटलीस्ट दो या ढाई महीने पहले आप आंसर राइटिंग ना करें तो ज़्यादा बेटर होगा. क्योंकि प्री भी आजकल बहुत ही डाइसी गेम हो गया है, बहुत ही जो टफ पेपर्स आ रहे हैं, बहुत ही जो कट ऑफ है वो भी काफ़ी हाई है, कंपटीशन भी ज़्यादा है. तो दो तीन महीने प्री के, दो तीन महीने पहले तक आप आंसर राइटिंग करके एकदम छोड़ दीजिए उसको. दो से तीन महीने तक सिर्फ प्री पे कंसंट्रेट कीजिए, और जैसे ही प्री हो जाता है जो भी आपका रिजल्ट हो प्री में, आउटकम हो, उसको ध्यान में ना रख के आप आंसर राइटिंग शुरू कीजिए और जितना हो सकता है उतना ज़्यादा लिखिए. सर आंसर राइटिंग करना बहुत टफ है, मैंने नहीं किया था और मैं 5 बार इसलिए फेल हुआ. तो होता क्या है कि हम लोग टफ काम करने, हम लोग इसलिए पूछते हैं ये सवाल ना, ये सवाल आता ही इसलिए है कि सर आंसर राइटिंग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, बिकॉज अगेन यू आर लुकिंग फॉर शॉर्टकट्स. राइट. आपको फिर यही होता है कि क्या बिना किए हुए भी काम चल जाएगा क्या? जिस दिन आप, जब तक आपके दिमाग में ये अप्रोच रहेगा कि इसके बिना भी काम चल जाएगा क्या, तब तक नहीं होगा. मेरा नहीं हुआ था, ठीक है. तो आंसर राइटिंग करना इसलिए ज़रूरी है बिकॉज आंसर राइटिंग करना टफ है, पहली बात. दूसरी बात, उसेन बोल्ट आज तक का सबसे बेस्ट प्रिंटर रहा है, बट उसका काम केवल 10 सेकंड का ही होता है, 10 सेकंड से भी कम का. तो हमारा काम वहाँ पे 7 मिनट 8 मिनट का ही काम रहता है. बट उसके लिए उसेन बोल्ट ने शायद जितनी मेहनत करी होगी, प्रिपरेशन करा होगा, ट्रेनिंग किया होगा, शायद ही किसी ने किया होगा. तो आप
इतने टैलेंटेड तो हो नहीं कि उसेन बोल्ट से ज़्यादा अच्छा हो, ठीक है? तो ऐसा नहीं आप उठ के जाके और आप उसेन बोल्ट को हरा दोगे, ठीक है? तो लोग ऐसे कर रहे हैं. देर आर रियली रियली इंटेलिजेंट पीपल, गुड पीपल हु आर विलिंग टू स्लॉग इट आउट, हु आर विलिंग टू डू एनीथिंग इन दिस वर्ल्ड टू क्लियर दिस एग्जामिनेशन, एंड देन यू आर इन अ कॉम्पिटेटिव एग्जाम वेयर यू विल बी चैलेंजिंग दोज गाइज. दे आर डूइंग इट एंड दे विल क्लियर इट. इफ यू डोंट यू वोंट. विवेक ने जैसे बताया कि आंसर राइटिंग का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, तो आंसर राइटिंग तो आपको लगभग, मेरा जो मानना है, कम से कम 6 से 8 महीने की आंसर राइटिंग करना जरूरी है. और जैसे बताया गया कि प्री से पहले 2-3 पहले आप मत करिए आंसर राइटिंग, और जितनी टेस्ट सीरीज करेंगे उतना बेटर रहेगा. और एक चीज़ जिसमें यह है कि जैसे आप कोई न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, सपोज हिंदू न्यूज़पेपर मोस्टली पीपल फॉलो करते हैं, तो हर एक क्वेश्चन एक आंसर फॉर्मेट में होता है. वो उसमें आप इंट्रोडक्शन होता है, बॉडी पार्ट होता है, बॉडी पार्ट में वो डिफरेंट डायमेंशंस में इसको डील करता है. जैसे आपका जीएस का सिलेबस है, GS 1, 2, 3, 4, उसमें आपका हिस्ट्री, ज्योग्राफी, सोसाइटी, पॉलिटी, इंटरनेशनल रिलेशंस, इकोनॉमी, एनवायरनमेंट, एग्रीकल्चर, साइंस, टेक या एथिकल डायमेंशन, आपको बेसिकली हर आंसर को इन सब चीज़ों में तोड़ना है कि आप हर आंसर में ये चीज़ें ला पा रहे हैं, ला पा रहे हैं. जितने ज़्यादा डायमेंशन आप कवर कर पाओगे उतना ही बेटर आपका आंसर होगा, और उतना ही यूनिकली आप आंसर अपना एक्सप्रेस कर पाओगे. तो इसके लिए तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि आप जितना टेस्ट लिखें उतना बेटर है. कि और एक कारण, एक चीज़ ये है कि सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में लिखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपको 3 घंटे लिखना है और वहाँ पे 5 दिन लगातार आपको मतलब लिखना होता है, 3-3 घंटे के पेपर्स होते हैं, तो उसमें आपको बहुत पेशेंस बहुत चाहिए आपको लिखने के लिए. और कोई ये नहीं है कि आपने 1-2 मिनट ब्रेक लिया तो मतलब उतने में तो आपका दूसरा बंदा आगे निकल जाएगा, और ये सारा एक एक नंबरों का खेल है. तो आंसर राइटिंग के बिल्कुल कोई इसका शॉर्टकट नहीं है. आप मान के चलिए कि लगभग 6 से 8 महीने की आंसर राइटिंग मिनिमम चाहिए. तो वेदर आप उसको घर पे कर रहे हैं या आप कोचिंग इंस्टीट्यूट में कर रहे हैं, तो मतलब वही है, स्कूल में जैसे हम आंसर राइटिंग करते थे, लेकिन उसके बाद से जैसे हम अपनी ग्रेजुएशन करते हैं तो आंसर राइटिंग धीरे धीरे रिड्यूस होती जाती है. तो बेटर ये रहेगा कि आप आंसर राइटिंग डेली नहीं तो एटलीस्ट 2 दिन में तो एक बार जरूर करिए, कम से कम 2-3 क्वेश्चन जरूर लिखिए, ताकि आपको मतलब आइडिया पड़ता रहे. और यू कैन, आप क्या हेल्प ले सकते हो, पुराने जो टॉपर्स हैं उनकी बुकलेट देख सकते हो कि वो आंसर में कैसे आंसर दे रहे हैं, यूनिक कैसे बना रहे हैं, फ्लो चार्ट यूज़ करते हैं, एल्गोरिथम कुछ यूज़ कर रहे हैं. मतलब बेसिकली आपको एक जो आपका एक चेकर है उसको ये दिखाना है कि भाई ये 7 मिनट में जो मैंने लिखा है मतलब बेस्ट चीज़ है. मतलब ये आपको उन 7 मिनट में लाने के लिए मतलब आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि देखो छोटा आंसर लिखना बहुत मुश्किल काम होता है, बड़ा आंसर लिखना सिंपल काम है. तो छोटे आंसर में मैक्सिमम डायमेंशंस कवर करना, ये आपका मतलब मोस्ट ऑफ द इम्पॉर्टेंट पॉइंट है. तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा, जितना टेस्ट लिखेंगे उतना बेटर है. थैंक यू. वन मोर थिंग, आंसर राइटिंग स्टार्ट नहीं करने के पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न है जो मेरे साथ तो हुआ था, कि अभी मैंने ये टॉपिक अच्छे से पढ़ा नहीं है, नेक्स्ट वीक मैं इसको और अच्छे से पढ़ लूँगा, फिर मैं जाऊँगा, फिर मैं टेस्ट में टॉप ही कर दूंगा, ऐसे तो मेरे सबसे कम नंबर आएंगे तो मैं डीमोटिवेट हो जाऊँगा. नेक्स्ट वीक क्या होता है, अरे अभी नहीं, अभी थोड़ा और अच्छे से पढ़ते हैं, फिर और अच्छे से आंसर देंगे और फिर मैं टॉप कर दूंगा. तो ऐसे करते करते वो पोस्टपोन्ड ही होता रहता है. पर UPSC में क्या है कि आप कभी भी 100% की प्रिपरेशन कर ही नहीं सकते, उसका इतना वास्ट सिलेबस है. और आप पढ़ के भी चले जाओगे तो जो कोचिंग पेपर्स, कोचिंग इंस्टीट्यूट के ही जो पेपर्स होते हैं वो इतने डायनामिक है कि बाद में लिखेगा पढ़ के मैं क्या आया था और पूछ क्या रहे हैं अब मैं किस चीज़ की तैयारी करके आया हूँ. तो ये कभी आपकी तैयारी कंप्लीट होनी नहीं है अगर आप ये सोच के इस चीज़ को पोस्टपोन किए जा रहे हैं कि मैं अच्छे से पढ़ लूँगा एक बार ही हिस्ट्री में सारी बुक पढ़ लेता हूँ फिर मैं लिखूँगा, तो ये नहीं होगा नहीं. मतलब तो इससे बेटर ये है कि जितना आपने पढ़ा है उसी प्रोसेस को, उसी जो पढ़ा है उसी को कैसे आप उस आंसर में पुटअप करेंगे, वही थिंकिंग आपको डेवलप करनी है. UPSC जो आपने पढ़ा है वही नहीं पूछने वाला है. वहाँ पे आपको कुछ भी क्वेश्चन है आपको आंसर लिखना ही है, नहीं लिखोगे तो आप पीछे हो रहे हो, आपको लिखना ही पड़ेगा. तो वही जब आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा उसके बावजूद आप आंसर लिख रहे हो जिसमें शायद मे बी 2-3 मार्क्स ही आए, पर वही मार्क्स फेच करने के लिए आपको स्किल डेवलप करनी है. तो इसको पोस्टपोन मत कीजिए इस रीजन के कारण कि अभी मैं प्रिपेयर नहीं हूँ, अभी मैंने सारा सिलेबस कंप्लीट नहीं किया. सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा इसका, UPSC का होगा ही नहीं, हमारा ही नहीं हुआ अभी तक. तो जबकि सिलेक्शन हो गया, हम प्रोसेस से बाहर आ गए, अभी भी लग रहा है कि बस 30-40% ही सिलेबस हुआ है. पर अब इस सिचुएशन में हम है कि आज भी अगर कुछ क्वेश्चन पूछा जाए जो नहीं भी आता है तब भी उसका कुछ ना कुछ रेडीमेड आंसर तो दे ही देंगे, जो एग्जामिनर को लगेगा अरे इसको कुछ तो आता है, एटलीस्ट 1-2 नंबर तो मैं दे ही देता हूँ. तो करिए इसको. बस एक और चीज़, आप ऐसा कर सकते हैं कि हर दिन 5 मिनट या 10 मिनट निकाल के किसी भी एक टॉपिक पे, किसी भी एक चीज़ पे अपने मन का एक पेज लिखने का आप हैबिट स्टार्टअप कर लो. तो इससे क्या होता है कि आपका लिखने का हैबिट जो है ना वो होता नहीं है, इसलिए आप आंसर राइटिंग नहीं करते हो. तो एक एग्जांपल है, जैसे रोनाल्डो, क्रिस्टियानो रोनाल्डो का नाम आपने सुना हुआ है और एक वीडियो भी आप देख सकते हो, जिलेट अल्टीमेट कुछ ऐसा है. उसने इतनी हेडर की प्रैक्टिस की हुई है ना कि जब भी क्रॉस होता था लाइट ऑफ हो जाती थी फिर भी वो हेड करके गोल कर देता था.
वो इसलिए क्योंकि उसने इतनी प्रैक्टिस करी हुई है, हैबिट था उसका। तो इसलिए हर दिन ऐसा है कि अगर आप स्टार्ट करने में आपको संकोच हो रहा है, पहले तो संकोच ये सब चीज़ तो निकाल दो अपने वोकैबुलरी से। हर दिन कुछ ऐसा लिखने का प्रयास करो जो आपको आता है, तो बी कम्फर्टेबल वाइल्ड राइटिंग। तो एक बार आप कम्फर्टेबल हो जाओ अपना जो आपने लिखा है उसके प्रति, और दूसरा ये कि इसलिए भी क्योंकि आपको लगता है कि अरे आई विल बी इवेल्युएटिंग माई सेल्फ, आई माइट फील बैड अबाउट माई सेल्फ, स्टार्ट फीलिंग बैड अबाउट योर सेल्फ, दिस विल बी द की टू योर सक्सेस। थैंक यू सो मच। एनी अदर क्वेश्चन? यस प्लीज। ओनली शुभ्रा रंजन मैडम नोट्स, देन क्या हमको रेफरेंस बुक यूज करना है या नहीं, और ओनली शुभ्रा रंजन मैडम्स के नोट ए इनफ है क्या करें? और सेकंड थिंग, चार पाँच मंथ, फोर फाइव मंथ वी हैव गो इन ऑप्शनल, देन डेली प्रैक्टिस तो हो जाएगा क्या बिना कुछ? सो बेसिकली वांट टू आस्क फोर फोर टू फाइव मंथ्स है इनफ। वही मैंने स्टार्टिंग में भी बोला है कि आप पहले कंफर्टेबल होइए कि जो आप सोर्स आप पढ़ रहे हैं वो सही है। सोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा आप बर्डन करेंगे तो आप उसको रिकॉल नहीं कर पाएंगे एग्ज़ाम में। तो शुभ्रा रंजन के मैम जो है वो बेसिक आप बोल सकते हो कि वो सफिशिएंट है कि नहीं, ये आप पे डिपेंड करता है। उसके बाद में आपको उसमें बहुत सारा एड ऑन करना पड़ता है, आपको न्यूज़पेपर रेगुलरली पढ़ना होता है, क्योंकि उसका जो पॉलिटिकल साइंस में जो पेपर टू का जो सेक्शन है वो प्योरली डायनामिक है, वो करंट बेस्ड है, और उसको अगर आप कर रहे हैं तो वो सिर्फ नोट्स से नहीं होगा। नोट्स का जो बेसिक स्टैटिक पार्ट है उसको आप डायनामिक सेक्शन से आपको लिंक करना पड़ेगा। शुभ्रा रंजन के मैडम के नोट से आपकी एक सब्जेक्ट्स की अंडरस्टैंडिंग आपकी डेवलप हो जाएगी कि जस्टिस का क्या कॉन्सेप्ट है, इक्वालिटी का क्या कॉन्सेप्ट है, तो एक बेसिक आपका फ्रेमवर्क बन जाएगा। उसके बाद में अगर आपको लगता है कि कुछ एड ऑन करना है तो एक रेफरेंस बुक यूज कीजिए, एक से ज़्यादा करोगे तो आप वो उस चीज़ को कंपाइल नहीं कर पाओगे लास्ट में, और कंपाइल नहीं कर पा रहे हो, एग्जाम हॉल में नहीं लिख पा रहे हो, तो एग्जामिनर को नहीं पता है कि आपके माइंड में कितना ब्रिलियंट है, वो सिर्फ आपकी कॉपी से ही जज कर रहा है, और वो आप अगर वहाँ पर नहीं लिख पा रहे तो फिर कोई पर्पज़ नहीं है उस चीज़ का। सेकेंड थिंग, आई होप सोर्स का आपको हो गया होगा क्लियर। सेकेंड थिंग, इसमें एक और आप काम कर सकते हैं कि जो न्यूज़पेपर है वो पॉलिटिकल साइंस स्पेशली जिसका ऑप्शनल है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ जीएस के प्रस्पेक्टिव से नहीं। आपको जो पॉलिटिकल साइंस के सिलेबस से रिलेटेड जो आर्टिकल्स आते हैं उनको ऐसा का ऐसा एक बारी आप क्या कर सकते हैं, जो मैंने किया है इस बारी, और मेरा स्कोर थोड़ा 30-40 मार्क्स से इम्प्रूव भी हुआ है सेकेंड पेपर में, तो उन सबको कंपाइल करके आप रख लीजिए, उनकी फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं, उनको एज इन जैसे भी कटिंग्स रख सकते हैं, और जब प्री हो जाता है तो उन सारे आर्टिकल्स को एक साथ देखिए एक ही दिन में बैठ के। तो जैसे कोई भी टॉपिक चल रहा होगा, जैसे ब्रेक एग्जिट चल रहा है, तो आपके पास अराउंड 30-40 आर्टिकल्स हो जाएंगे। डेली बेसिस पे आपको उसको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं, सारों को जब एक साथ देखेंगे तो जो थिंकर है, जो राइटर है, इधर इट भी कोई फॉर्मर एम्बेसडर होगा या फिर कोई स्कॉलर होगा जेएनयू वगैरह का, उनके नाम और उनका जो कॉन्सेप्ट है या उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है ब्रेक एग्जिट से रिलेटेड कि उसका इंडिया पे क्या इंपैक्ट है, वर्ल्ड इकोनॉमी पे, उनको एक साथ लिखिए ब्रेक एग्जिट को। तो अब इससे क्या होगा ना कि जब क्वेश्चन आएगा ब्रेक एग्जिट पे तो आपको पता होगा कि मेरे वो दो पेज के जो नोट्स हैं सिर्फ दो तीन पेज में हो जाएगा, एक थिंकर और उसका दो तीन कॉन्सेप्ट जो उसने बोला है, उसको जब आप लिखेंगे तो जब क्वेश्चन आएगा तो आपको पता होगा आपका माइंड जो एक्चुअल में उसी पेज के ऊपर चला जाएगा अपने आप, और आपको याद होगा कि हाँ ऊपर मैंने ब्रजेश मिश्रा का नाम लिखा था, नीचे जी उसका जी शंकर का नाम है, उसके नीचे इसका नाम है, राकेश मिश्रा का नाम है, ऐसे ऐसे करके, और आप तुरंत तुरंत उसको रिकॉल कर लेंगे। रिकॉल करने में ईजी होगा, आपके पास थिंकर्स का नाम होगा एक्स्ट्रा में, और उससे ज़्यादा आपको सोर्सेज वही बोल रहा हूँ, आपको एडिशनल बुक लिस्ट चाहिए तो बाद में मैं बता दूँ। I just had one this question regarding this only. So what happened is we used to read only one newspaper, okay? Because reading more than one newspaper takes a lot of time. So is it helpful to go to websites of these scholars or some think tanks to especially for the political science part two section to visit websites, or do you have such websites in your mind? वो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होगा थोड़ा, क्योंकि वो बहुत आप बर्डन कर लेंगे अपने आप को। okay. तो उतना आप फिर से वही मैं बोल रहा हूँ, आप ऐसा कर सकते हैं हिंदू पढ़ लीजिए, साथ में आप इंडियन एक्सप्रेस के जो फॉरेन पॉलिसी के आर्टिकल्स है सिर्फ उनको फॉलो कीजिए। जैसे सी राजा मोहन है वो रेगुलरली लिखते हैं, उनका हर एक जो इशू रहता है इंडिया की वेस्ट एशिया की रिलेटेड पॉलिसी, इंडिया की सेंट्रल एशिया से रिलेटेड पॉलिसी, तो उनको सिर्फ सी राजा मोहन या जो इंडियन एक्सप्रेस जो स्कॉलर से जो फॉरेन पॉलिसी के रिलेटेड आर्टिकल, दोनों मत पढ़िए, मैं तो
मैं तो दोनों पढ़ता था क्योंकि मुझे न्यूज़पेपर पढ़ने में बड़ा मजा आता था, बाकी तो स्टैटिक पहले से ही पढ़ रहे थे, तीन अटेम्प्ट में तो कुछ बचा नहीं था पढ़ने न्यूज़पेपर ही कुछ नया मिलता था कि इससे बढ़िया टाइम पास हो रहा है, चलने दीजिए। पर सिर्फ फॉरेन पॉलिसी का आप पढ़ सकते हैं तो आपका पॉलिटिकल साइंस का कवर हो जाएगा सिलेबस रिले, बाकी एक्स्ट्रा अगर आप वेबसाइट पे जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं। इसके अलावा एक और काम कर सकते हैं कि सुब्रमण्यन मैडम के जो या फिर और किसी टेस्ट सीरीज में जो क्वेश्चन आंसर हैं जो पर्टिकुलर किसी सब्जेक्ट से रिलेट पर्टिकुलर किसी कंट्री के रिलेटेड है तो वहाँ पे भी थिंकर्स के नाम होते हैं। आपको जीएस से और पॉलिटिकल साइंस के जो आंसर्स हैं इनको डिफ्रेंशिएट कैसे करना है ये भी आपको मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा इसको देखना होगा क्योंकि सिलेबस जो है वो ऑलमोस्ट ओवरलैपिंग है, फॉरेन और जो इंटरनेशनल रिलेशन है वो दोनों सब्जेक्ट्स में आ रहे हैं, पॉलिटी और गवर्नेंस का जो है वो दोनों, तो डिफ्रेंशिएट कैसे करोगे? सिर्फ आपको स्कॉलर्स का नाम ऐड करना है, पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज ऐड करनी है उसी आंसर में और पॉलिटिकल थिंकर्स के नाम ऐड करने हैं, ज़्यादा नहीं, दो या तीन, वो आपको टेस्ट सीरीज प्लस जो आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं उतने में ही हो जाएगा, ज़्यादा करने की जरूरत है नहीं, अगर आप करना चाहें तो वो ऑल योर बेस्ट। ओके ओके थैंक यू, एनी अदर क्वेश्चंस? यस यस प्लीज एनीवन। हेलो माई सेल्फ यश, आई लाइक टू आस्क थ्री क्वेश्चंस मेनली फॉर नोट मेकिंग। इज इट इम्पॉर्टेंट सेपरेट नोट्स फॉर प्रीलिम्स एंड मेंस? Then the next question is for essay. What are the sources for phrases, quotes, or some poems which we require during writing the essay? And third, for interview, I would like to ask, is it important, how much it is important that we have to do extracurricular activities like joining an NGO or any higher studies taking whilst preparation? How much does it affect our personality test? Thank you. I just want to add a little bit in it. He asked about essay and handling essays. I just want to ask how to choose the essay. Like there are two types of essay, factual one and philosophical one. How to choose and how to handle these types of essays? Yeah, that's it. First, about note making. Pre के लिए I think उतना ज़रूरत है नहीं क्योंकि आप pre में factual अगर चीज़ है तो उसको तो आप किसी भी कोचिंग की मैगजीन को पिक करके वो सेम इन्फॉर्मेशन आप लिखेंगे तो वो थोड़ा सा स्मार्ट वर्क कीजिए, हार्ड वर्क भी नहीं एकदम ऐसे कि मुझे लिखना है तो मुझे ज़्यादा अच्छा होगा, मैगजीन को यूज़ कर लीजिए, उसमें ऑलरेडी फैक्ट्स होंगे उनको यूज़ कर लीजिए। ये आप एग्ज़ाम के प्रोसेस को समझिए कि प्री में आपको फैक्ट प्लस एनालिटिकल दोनों एबिलिटी चाहिएंगी और मेंस में आपको ज़्यादा एनालिटिकल पर्सपेक्टिव चाहिए होगा, तो न्यूज़पेपर को आप ज़्यादा हो सके तो मेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़िए कि आपका जो थॉट प्रोसेस है वो डेवलप हो गया है और आप चीज़ों को लेके कंफर्टेबल हैं, जब वो क्वेश्चन आएगा तो ऐसा नहीं कि अरे ये कहाँ से आ गया, एटलीस्ट आपको थोड़ी सी फैमिलियरिटी होनी चाहिए तो फिर आपका माइंड जो है वो जो की पॉइंट्स हैं उनको गैदर कर लेता है कि यहाँ से ये इन्फॉर्मेशन मैं किसी ना किसी सेक्शन से रिलेट करके उसको यूज़ कर सकता हूँ। सेकेंड इज अबाउट वॉट ऐसे में जो कोट्स वगैरह यूज़ करने हैं उसका क्या कर सकते हैं, जो मैंने किया था हर एक सेक्शन पे जैसे एनवायरनमेंट के रिलेटेड अगर कुछ ऐसे आएगा, अगर मुझे लिखना है तो मैंने एक कोटेशन पहले से रेडी करके रखा है, एनवायरनमेंट के रिलेटेड कुछ भी आए ये जो कोटेशन है वो मैं यूज करूँगा और इसका ये इंट्रोडक्शन होगा, एक पेज मेरा पहले से रेडी है, मतलब इंट्रोडक्शन एनवायरनमेंट के रिलेटेड क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड कुछ भी आएगा मेरा इंट्रोडक्शन रेडी है, मेरा कंक्लूजन भी पहले से रेडी है, मैं एग्जाम हॉल में गया भी नहीं हूँ, मुझे पता भी नहीं है कि क्वेश्चन क्या होगा, पर ये इतना पहले से रेडी है। बाकी जो सेक्शन है वो ऐसे में आपको अलग से कुछ तैयारी नहीं करना है, बस आपको अपना स्ट्रक्चर अच्छे से प्रॉपर होना चाहिए और कंटेंट आपको क्या यूज़ करना है जो आपने जीएस के पेपर्स में यूज़ किया वही यूज़ करना है, तो एक एक कोटेशन हर एक चीज़ पे रखिए, वो इकोनॉमिक सर्वे से भी आप पिक कर सकते हैं, वैसे नेट पे से भी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा आप करोगे तो आपको याद नहीं रहेंगे, तो एक एक कोटेशन वुमेन से रिलेटेड अगर इशू है, एनवायरमेंट से रिलेटेड कुछ है, स्मार्ट सिटी या इकोनॉमी से रिलेटेड कुछ है, तो एक एक रखिए उसमें हो जाएगा आपका। पीटी से रिलेटेड एनजीओ जो आप बोल रहे हैं अगर आपने जेन्यूनली उस चीज़ को नहीं किया है तो माई एडवाइस वुड बी टू नॉट राइट थिंग्स ओवर देयर, अगर आपने कुछ नहीं किया तो फिर भी ठीक है, आप बोल सकते हो कि सर मैंने कुछ नहीं किया अभी मैं वेट कर रहा हूँ आप मुझे आईएएस में सेलेक्ट करेंगे फिर मैं कुछ करूँगा, पर वहाँ झूठ अगर आप बोल दिए और वो पांच मेंबर बैठे रहते हैं दे आर क्वाइट स्मार्ट दे विल कैच यू एंड यू विल बी, बाद में आप कुछ भी शो कर दीजिए कि मेरे में अंदर बहुत पोटेंशियल है वुड बी द नेक्स्ट अशोक केमखा, दैट वॉन्ट हेल्प यू, यू विल बी आउट 106 और अराउंड बिलो 120 मार्क्स and you will be out. So be honest with whatever you have done. Don't write any such things. जहाँ तक पी टी और मेन्स के नॉलेज का है तो हर चीज़ अल्टीमेटली नॉलेज है, हर चीज़ अल्टीमेटली आपने एफर्ट से उस नॉलेज को एक्यूमुलेट किया है, बीट फैक्ट और बीट एनालिसिस। तो मुझे ऐसा लगता है कि
कई बार मैं सोचता था मैं कर नहीं पाया. आई वुड जस्ट सजेस्ट यू इफ़ यू कैन डू इट ऑल वेल एंड गुड. पीटी में हम कई बार बहुत ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं फिर उसको पीटी के नोट्स के साथ या किताब के साथ फिर अंदर रख देते हैं और उसका यूटिलाइजेशन हम अपने मेंस के आंसर्स में अपने मेंस के प्रिपरेशन में नहीं करते हैं. हम ऐसा कर सकते हैं कि पीटी में कुछ चीज़ें जो क्योंकि हम आंसर राइटिंग हमने किया था पहले हम क्वेश्चंस जानते हैं कि किस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं और उस उन क्वेश्चंस के बारे में हम सोचते भी हैं. तो कई बार पीटी में मेरे साथ ऐसा होता था कि पढ़ते पढ़ते लगता था कि यार ये वाला जो चीज़ है आई विल यूटिलाइज इट इन माई आंसर्स बट पीटी के बाद फिर वो मैं भूल जाता था मैं कर नहीं पाता था. बट इफ़ यू कैन डू इट लाइक मेक अ सेपरेट पेज और नोट और कॉपी वेयर वेन एवर यू रीड और वेन एवर यू आर प्रिपेयरिंग फॉर प्रेलिम्स इफ़ यू फाइंड समथिंग विच यू माइट यूटिलाइज इट इन योर मेन्स तो उसको आप वहाँ पर लिख दो ताकि वो जो एक एफर्ट है वो थोड़ा सा सप्लीमेंट करेगा आपके मेन्स को के प्रिपरेशन में और आपको भी अच्छा लगेगा कि हाँ मतलब बाद में अगर मेंस के बाद आपके ध्यान में आया कि मैंने पीटी में पढ़ा था आई कुड हैव रिवाइज्ड इट और उसको मैं यूटिलाइज करता आई कुड हैव गेन्ड हाफ मोर मार्क्स. तो इफ़ यू कैन डू इट फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स जहाँ थोड़ा सा टाइम देख के उस समय पढ़ते वक्त उसको लिख दिया कि हाँ आई कैन यूटिलाइज दिस फैक्ट क्योंकि फैक्ट भी तो लिखना होता ही है ना अल्टीमेटली आंसर में कुछ थोड़े से फैक्ट तो डालने ही होते हैं तो आई कैन अल्टीमेटली यूज़ दैट थिंग इन मेन्स आंसर्स. तो उसको आप थोड़ा सा अलग से लिख दो ताकि ये जो आपका एफर्ट है ना पीटी वाला एफर्ट ये भी आपको थोड़ा सा हेल्प करे मेन्स में. डू नॉट प्रिपेयर इन सोलोस इन सिलोस रादर. इससे क्या होता है कि मतलब आपको लगेगा कि एक कंटिन्यूटी में आपकी प्रिपरेशन है. ऐसा नहीं है कि आप प्रीलिम्स के लिए अलग से कर रहे हो मेंस के लिए अलग से कर रहे हो. एक होलिस्टिक अप्रोच जब रहता है तो होलिस्टिक अप्रोच हर चीज़ों में रिफ्लेक्ट होती है बीट इन आंसर्स बीट इन योर पर्सनैलिटी ड्यूरिंग इंटरव्यू एट एवरी स्टेज. तो इसलिए डोंट कंपार्टमेंटलाइज थिंग्स थोड़ा सा फ्लूइड रहने दो इंटरकनेक्शन रहेगा तो सही रहेगा. तो माई एडवाइस फॉर दैट पर्टिकुलर क्वेश्चन वुड बी द सेम. तो सेकेंड क्वेश्चन आई एम मिसिंग आउट ऐसे ऐसे में ऐसा है कि जो बहुत सारे टॉपिक्स हैं ना तो बहुत सारे टॉपिक्स के आप ऐसे का भी आप लिख लेना अच्छा खासा ऐसे जो है आप लिख लेना. आपको लगता है कि डेढ़ घंटे दो घंटे में आई कैन लाइक राइट वन पेज तो अलग अलग टाइम पे अलग अलग थोड़ा सा मैंने लिखा है उतना ज़्यादा एफर्ट दे के डेढ़ घंटे तक मैं कर नहीं सकता हूँ. बट ट्राई टू अवॉइड दिस एटीट्यूड ट्राई टू राइट एज मैनी एसेज एज पॉसिबल. आप कई बार अलग अलग अप्रोचेज भी अपना सकते हो ऐसे में लाइक कोटेशन डेफिनेशनल अप्रोच या फिर स्टोरी से आप बिगिन कर सकते हो कुछ एनेक्डोट्स से आप बिगिन कर सकते हो. तो इस तरीके से अलग अलग तरीके से आप एसेज को लिखो और उसके बाद क्या होगा यू कैन फाइंड योर ओन कम्फर्ट कि आप किस चीज़ में ज़्यादा कम्फर्टेबल हो. आप ऐसा नहीं है कि यू कैन मग अप मैनी कोटेशंस और उस कोटेशंस को आप फिर लिख रहे हो बट यू आर नॉट वेरी कंफर्टेबल विद दैट कि उसको सही जगह मैंने यूज़ किया है या नहीं किया है. तो उसके लिए प्रैक्टिस चाहिए अलग अलग तरीकों से जितना भी आपको लग रहा है कि व्हाट कैन बी द पॉसिबल अप्रोचेस. तो उन अप्रोचेस से आप लिखो इवेल्युएट योर सेल्फ इवेल्युएट योर कम्फर्ट लेवल इन दैट और उसके बाद देन यू कैन डू द फाइनल थिंग इन द एग्जामिनेशन. और जहाँ तक कौन से सर विच यू आस्क फिलोसॉफिकल एंड फैक्चुअल तो उसमें सर वही है कि आप अलग अलग तरीके के एसेज को लिखो आपको देखो कि आप किस में ज़्यादा अच्छा कर रहे हो. गेट पीयर रिव्यूज़ गेट रिव्यूज़ फ्रॉम योर मेंटर्स और जो भी आपको लगता है दैट कैन फेच यू द बेस्ट पॉसिबल मार्क्स यू कैन गो विद दैट. तो उसमें ये है. और जहाँ तक NGOs वगैरह ये है मैं अपना पर्सनली बता सकता हूँ कि मैंने कोई NGO ज्वाइन नहीं किया था. मैंने 2012 के बाद कोई जॉब नहीं करी है मेरा मतलब इस तरीके का कुछ नहीं था. सो हु सो एवर लुक्ड एट माई प्रोफाइल दे सेड दैट यू विल नॉट बी डूइंग वेरी गुड. लेकिन मेरे दिमाग में ये था कि मैं जब वहाँ जाऊँगा आई हैव टू बी सिंसियर एंड ऑनेस्ट. और वो तभी होता है व्हेन नॉट इवन एन आयोटा ऑफ डाउट कम्स इन देयर माइंड अबाउट योर प्रोफाइल. मैं लिख सकता था आई कुड हैव फेक्ड माई एक्सपीरियंस एज वेल आई हैव फ्रेंड्स इन कॉर्पोरेट सेक्टर्स. तो वो मैंने नहीं किया. आई वॉज ट्रूथफुल ओवर देयर आई वॉज ऑनेस्ट और they are looking for that. They are looking for people who are honest. They are looking for people who are sincere. They are looking for people who are willing to slog it out. तो जरूर आपने दिखाने के लिए NGO लिख दिया बट कहीं ना कहीं आप फंस गए. आप तो मैटर नहीं करता है क्योंकि मैटर नहीं किया मेरे केस में. आपने अच्छे से अगर पर्सनैलिटी को वहाँ प्रेजेंट किया है विथ वॉट सो एवर प्रोफाइल दैट यू आर हैविंग वो ज़रूरी है रादर दैन ऑल दीज डिग्रीज और NGOs. ये सारा चीज़ पेरिफेरल है ये मैटर भी नहीं करता आई थिंक.
तो आपका पहला क्वेश्चन था कि प्री और मेंस के नोट्स सेपरेट करने चाहिए या अलग क्या नाम सेम रखने चाहिए. तो मेरा ये कहना है कि नोट्स आप सेम बनाइए, ऐसा बनाइए कि जो प्री है उसमें कुछ चीज़ें फैक्ट ओरिएंटेड होती है, फैक्ट और बेसिकली यू नीड टू बी वाइडर डिटेल्स आपको चाहिए होती है. मेंस में आपको बेसिकली एनालाइज करना होता है. लेकिन आप ये क्या कर सकते हैं कि जो प्री के लिए आपने जो पढ़ा है दैट कैन बी यूज्ड इन योर मेंस आंसर्स. सो मैं तो ये कहूँगा कि इंटीग्रेटेड नोट्स बनाइए. और जीएस में तो आपका जैसे क्या है कि जीएस टू और जीएस थ्री जो है आपका वो न्यूज़पेपर से कवर होता है बेसिकली. तो आप नोट्स जो बना रहे हैं न्यूज़पेपर से बना रहे हैं, और बाकी रेफरेंस बुक के तो नोट्स बनाने की जरूरत मेरे को लगता है नहीं, क्योंकि जैसे लक्ष्मीकांत बुक है ऑलरेडी एक वो नोट्स ही हैं, उसको आप बार बार रिवाइज करिए, बार बार मतलब मगअप करिए, मतलब 5 या 6 रिवीजन तो मुझे लगता है कि मस्ट है लक्ष्मीकांत के, आपके टिप्स पे होना चाहिए, क्योंकि वो पॉलिटी की बेसिकली आपको बहुत जगह हेल्प भी करता है. सिमिलरली जैसे हिस्ट्री है आपका, तो हिस्ट्री में आर्ट एंड कल्चर लोगों को बहुत परेशान करता है कि आर्ट एंड कल्चर में क्या करा जाए. तो इसमें भी मैं यही कहूँगा कि आप रिसोर्सेज को लिमिटेड रखिए, जो भी रिसोर्स पकड़ रहे हैं, चाहे एनसीईआरटी पकड़ रहे हैं या चाहे नितिन सिंघानी ले रहे हैं या और भी कुछ आपका रिसोर्स है, तो आप नोट्स बनाइए, बना सकते हैं आप नोट्स में भी, लेकिन उसमें आप मिनिमम रखिए कंटेंट को और मैक्सिमम आप उसको रिवाइज करिए. और जो सेकंड क्वेश्चन था आपका कि एससे के बारे में, तो एससे के लिए तो आप जितना पढ़ते जाते हैं आपकी नॉलेज बेस तो वाइड हो ही रहा है. तो ये मत डरिए कि मतलब आप पेपर में जाएंगे तो आपको एससे आएगा नहीं आएगा, ऑटोमेटिकली आपको 2 8 में से 2 एससे तो आप चुनी लोगे कि क्या लिखना है, वो आपको उसमें बतानी जरूरत नहीं मैं क्या चूज़ करूँगा. ऑटोमेटिकली आप जब से बचपन से पढ़ते आ रहे हो तो आपका कुछ बेंट बन चुका है कि आप क्या चीज़ लाइक करते हो, किस चीज़ के बारे में आपको इंटरेस्ट है. और प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है, आप ऐसे के लिए प्रैक्टिस कर सकते हो, जैसे आप वीकली या 10 डेज में एटलीस्ट एक ऐसे लिख लीजिए. और कुछ मैगजीन्स है उसमें ऐसे ऑलरेडी आते हैं, जैसे प्रतियोगिता दर्पण एक मैगजीन है, उसमें ऐसे कॉम्पिटिशन होता है, तो उसमें एक ऐसे आता है आप ऑनलाइन देख सकते हैं, उसमें वो उसका PDF ले लीजिए प्रिंटआउट लेकर के आप देख सकते हैं. और भी जैसे आपका ऑपेड पेज आता है हिंदू में, वो भी बेसिकली ऐसे की तरह ही होता है, लेकिन वो काफ़ी लेंदी हो जाता है, मतलब आपको तो 1000 वर्ड के आसपास ऐसे लिखना होता है, वो लगभग 2000 या 3000 वर्ड का होता है. तो बेसिकली आप उसको भी थोड़ा रिड्यूस करके ऐसे की फॉर्म में ला सकते हैं. तो बस वही है कि लेकिन आपको उसमें काफ़ी सारा पढ़ना पड़ेगा, तो आपको देखना पड़ेगा कि मतलब आप कितना टाइम दे पा रहे हैं. तो मैं तो यही कहूँगा कि मतलब आप अपना नॉलेज बेस बिल्डअप करते रहिए, जो भी आप स्टैटिक बुक पढ़ रहे हैं या करंट अफेयर्स पढ़ रहे हैं, और उसके बाद आप प्रैक्टिस करिए टेस्ट की, एटलीस्ट वंस इन ए वीक या 10 डेज में आप एक ऐसे जरूर लिखिए, कहीं से भी कोई से भी सोर्स से लिखिए, वो आपकी वो है कि आप कहाँ से ले रहे हैं, लेकिन आप लिखिए जरूर. और क्या कहते हैं, एग्जाम से जाने से पहले मतलब ये देख लीजिए कि आप टॉपर्स के कुछ ऐसे देख सकते हैं कि वो लोग कैसे लिख रहे हैं, कैसे कैसे डायमेंशंस कवर कर रहे हैं. और रही बात कोर्ट्स की, तो कोर्ट्स में क्या है कि आप जितने भी जो टॉपिक्स आ रहे हैं, क्योंकि जनरली वो जीएस के रिलेटेड ही टॉपिक्स होते हैं जो ऐसे आए जाते हैं. फिलोसफिकल ऐसे में ये कहना चाहूँगा कि जैसे फिलोसफिकल सब बच्चों का मतलब माइंड नहीं होता कि वो फिलोसफिकल ऐसे लिख पाएँ, तो उसके लिए आपको अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करनी पड़ती है. तो आप उसमें ये है कि बार बार या तो आप फिलोसफिकल ऐसे कुछ लिख लें, और आपके मतलब पढ़ते पढ़ते नॉलेज ऐसी क्रिएट हो ही जाती है कि कुछ तो फिलोसफी आप समझते ही हो, मतलब एटलीस्ट स्टेटमेंट आने के बाद यू कैन मेक समथिंग आउट ऑफ इट कि वो क्या कहना चाह रहा है, ठीक है. और 4 या 5 4 ऑप्शन में से आपको एक ही सिलेक्ट करना है, तो मतलब ये तो सबके लिए है ना, किसी ऐप के लिए तो है नहीं कि सिर्फ आपको नहीं आ रहा है, सबके लिए वही चीज़ टफनेस है. आपने भी वही पढ़ा है, बस पढ़ाई सबकी ऑलमोस्ट बराबर होती है, बस वही है कि आप 3 घंटे में क्या लिख के आ रहे हो जिससे टीचर आपको मार्क्स दे दे, मतलब आपको ये इस चीज़ पर ध्यान रखना है. और आपने जो लास्ट क्वेश्चन पूछा कि जो हॉबी क्या नाम है आपकी हॉबी एज आप एनजीओ ज्वाइन कर रहे हैं, अगर आप रियली में कुछ अगर ऐसा कर रहे हैं तो आपने तो कोई डरने की जरूरत नहीं है, आप रियली में कुछ कर रहे हैं तो आप लिखिए, जो भी आप कर रहे हैं, आप भी कुछ चैरिटेबल काम कर रहे हैं, कुछ एनजीओ कर रहे हैं, बट बी रेडी फॉर द क्वेश्चंस कि आप जो कर रहे हैं कि वेदर यू विल बी एबल टू हैंडल द क्वेश्चंस और नॉट. इफ़ यू आर फेकिंग एनी हॉबी, सो वेदर यू विल बी एबल टू आंसर द क्वेश्चन, आंसर द दैट थिंग और नॉट, बिकॉज दे आर वेरी एक्सपीरियंस पीपल, दे आर हैविंग 35 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, ईच मेंबर इज हैविंग 35+ ईयर ऑफ एक्सपीरियंस, सो यू कैनॉट फेक इट. सो वट आई वी सजेस्ट यू मेक ए जनरिक, जो भी आपकी कुछ ना कुछ हॉबी तो होगी, मतलब ऐसा आप फाइंड आउट करिए कुछ तो काम है जो फ्री टाइम आप पढ़ाई के बाद कुछ तो ऐसी एक्टिविटी करते होंगे जो उसको आप एज ए हॉबी बोल सकते हो, पर ये देखना पड़ेगा कि आप उसको मतलब लिख पाओगे नहीं लिख पाओगे हॉबी में, ये चीज़ है. जैसे कई लोग मूवी देखते रहते हैं या नेटफ्लिक्स कुछ देख रहे हैं, पर उसको आप एज ए हॉबी दिखाना मतलब मेरे को लगता है सूट नहीं करेगा आपके, एज ए सिविल सर्वेंट आप उसको लिख नहीं सकते. तो बेटर है कि आप जैसे अभी तैयारी कर रहे हैं तो कुछ अपना 1 घंटा निकाल पा रहे हो तो आप उसको एज ए हॉबी बना सकते हो. अभी जैसे नहीं बनाई तो कुछ तो हॉबी बना ही सकते हो, आप चाहे वॉकिंग कर रहे हो, रनिंग कर रहे हो, जॉगिंग कर रहे हो, जिम जाते हो, कुछ खेलते हो, मतलब कुछ तो हॉबी बना ही सकते हो, मेरा तो यही कहना है इसमें. थैंक यू. प्लीज पहला कि स्टैटिक वाला फैक्चुअल ऐसे चूज करना है फिलोसॉफिकल, ऐसा प्री कंसीव्ड नोशन के साथ जाएंगे तो कई बार ये ट्रबल हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि जैसे इस बार हुआ था यूपीएससी में, जो पहला ऐसे था उसमें 4 फैक्चुअल थे आपके, और जो सेकंड वाला था उसमें फिलोसॉफिकल था. तो आप पहले लिख के रेडी रखिए अपने आप को कि दोनों आएंगे तो मैं लिख दूंगा, पर अगर मेरे पास चॉइस अवेलेबल होगी तो मैं कौन सा लिखूंगा, पर आप दोनों के साथ एक बार ही लिख के ट्राई कर लीजिए. दूसरा आप क्या कर सकते हैं, फिलोसॉफिकल को भी आप थोड़ा सा स्टैटिक बना सकते हैं,
फिलोसॉफिकल में क्या करना है आपको कि उस टॉपिक के रिलेटेड आपको डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशन शो करनी है. जैसे दो साल पहले एक क्वेश्चन आया था विद ग्रेटर पावर कम्स ग्रेटर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये एक फिलोसॉफिकल ऐसे आप इसका कुछ भी इंटरप्रिटेशन ले सकते हैं, पर इसी को आप थोड़ा सा फैक्चुअल कैसे बना सकते हैं. आप हिटलर का एग्जाम्पल कोट कर सकते हैं, आप इसमें गांधी जी का एग्जाम्पल कोट कर सकते हैं, आप अपने स्कूल टीचर का एग्जाम्पल कोट कर सकते हैं कि कैसे उसके पास ज़्यादा अथॉरिटी है, वो कैसे रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो थोड़ा आप उसको फैक्चुअल कर सकते हैं. बट आप रेडी रहिए दोनों टाइप के ऐसे के लिए. यूपीएससी जरूरी नहीं है कि आपको हर बारी ऑप्शंस देगा, कई बारी आप कंपल्सन में आ जाते हैं कि आपको अटेम्प्ट करना ही होगा फिलोसफी का. सेकेंड थिंग अबाउट जो एनजीओ आप कह रहे हैं, यूपीएससी में जो इंटरव्यू ले रहे हैं उनको पता है कि इट्स एन वेरी वेरी टफ कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, और इसके लिए आपको काफ़ी एफर्ट्स करने की ज़रूरत है. तो ज़रूरी नहीं है कि आपके पास टाइम ही होगा कि आप एनजीओ करके ही कंट्री को सर्व करें या सोसाइटी को सर्व करें. दे डू अंडरस्टैंड दिस थिंग दैट इट्स अ वेरी कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, यू नीड टू बी डिवोटिंग योर होल द टाइम फॉर द एग्जाम इटसेल्फ. सो इट्स फाइन इफ यू आर नॉट डूइंग एनी काइंड ऑफ कम्युनिटी सर्विस ऑल्सो. सो जस्ट बी कम्फर्टेबल एंड कुछ तो हॉबी होगी आपकी. ऐसा नहीं होना चाहिए कि जस्ट मेंस लिखने के बाद में आप सर्च कर रहे हैं मार्केट में मैं क्या हॉबी बनाऊं, अभी से मैं योगा करना शुरू कर दूं या मैं जॉगिंग, ये तीन चार टाइप की नई नई हॉबीज आजकल क्रिएट हो रही हैं, वॉकिंग, जॉगिंग, स्लो वॉकिंग, फास्ट रनिंग, ये मतलब इस टाइप का ना ही कीजिए. कुछ तो होगा, कुछ तो करते ही होंगे मोबाइल को यूज़ करने के सिवा. जस्ट वही रखिए, योगा वोगा मत करना शुरू कर दीजिएगा वहाँ पे कि मेंस के बाद में आप योगा देख रहे हैं वहाँ पे. वो पहले 60 ईयर्स के ऊपर है, उनको योगा की ज़्यादा ज़रूरत है आपसे, तो वो काफ़ी उनको अच्छा खासा नॉलेज होगा. आप योगा में वहाँ आपके मार्क्स का योगा हो जाएगा वरना. ओके, थैंक यू सो मच. एनी अदर क्वेश्चन? यस प्लीज. नमस्ते सर, आई एम गोपाल एंड आई हैव टू क्वेश्चंस. फर्स्ट इज अबाउट ऑप्शनल सोशियोलॉजी सर. सो सोशियोलॉजी मीन्स इन द आंसर राइटिंग ऑफ द सोशियोलॉजी व्हाट इज द स्टैटिक्स पार्ट एंड बुक लिस्ट एंड स्ट्रैटेजी अबाउट दैट. एंड आई हैव क्वेश्चन अबाउट द हार्लम बोस. देर आर टू बुक्स, ऑरेंज एंड ब्लू वन. सो विच वन इज इम्पोर्टेंट फॉर आवर स्टडीज? दैट इज द फर्स्ट क्वेश्चन. Please give me book list overall about that. And the second question is about the personality test. What some second question is about personality test. What some spicy and tricky moment in your interview? Sociology mein sabse pehle start with NCERTs. NCERT ke jo kitab hai 11th and 12th wala, usko aap acche se padh jao. सो दैट आपको एक बेसिक नॉलेज हो जाएगा सोसाइटी के बारे में. सोशियोलॉजी में होता क्या है कि द सिलेबस व्हेन यू लुक एट इट पेपर टू एस्पेशली, आपको लगेगा कि एवरीथिंग अराउंड इज़ नोन टू मी, ठीक है. और जब सोशियो पेपर टू के क्वेश्चंस आते हैं तो आप बहुत ही जेनरिक आंसर्स लिखते हो. तो ये चीज़, दिस इज़ द पोटेंशियल बनाना स्किन, इसके कारण नंबर नहीं आते हैं. तो ज़रूरी है, इम्पोर्टेंस ये है इस चीज़ का कि आपको थ्योरी का अच्छा से ज्ञान हो. तो जो भी थिंकर्स सबसे पहले तो जो दिए हुए हैं सिलेबस में, उस थिंकर्स का फ्रॉम वॉट एवर सोर्स, चाहे ऑनलाइन सोर्स हो या ऑफलाइन सोर्स हो, आप अच्छे से उन थिंकर्स के बारे में उनके सारे जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं उसको बहुत अच्छे से आप समझ लो. उसके लिए आप इग्नू रेफ़र कर सकते हो, उसके लिए आप जो भी नोट्स हैं मार्केट में उनको रेफर कर सकते हो, और उससे अपना थिंकर्स का अच्छा खासा नॉलेज बेस इस्टेब्लिश कर सकते हो. ब्लू बुक और ऑरेंज बुक का जहाँ तक है, तो मैंने कोशिश करी है कि मैं दोनों पढूं, इतना बहुत ज़्यादा टाइम मिल गया था तो. लेकिन सबसे पहले आप ऑरेंज वाला बुक पढ़ लो. ऑरेंज वाला बुक पढ़ने से आपको बहुत ही ज़्यादा थियोरेटिकल अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा, ठीक है. उसमें बहुत ऐसे एक दो चैप्टर्स तो ऐसे हैं जो ब्लू वाले बुक में नहीं है. आई गेस वर्क एंड इकॉनमी लाइफ, इकोनॉमिक लाइफ जो है वो ब्लू वाले में नहीं है. तो एक बार आप कवर टू कवर ऑरेंज वाले बुक को पढ़ जाओ. कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगी कि हाउ टू डील विद स्टफ़ विच आर वेरी जेनरिक इन नेचर. फॉर एग्ज़ाम्पल एजुकेशन, रिलीजन, फैमिली. तो कैसे थियोरेटिकल जो अंडरपिनिंग्स होते हैं, कैसे बहुत सारे जो भी पर्सपेक्टिव्स होते हैं, उन पर्सपेक्टिव का यूटिलाइजेशन किसी भी एक जेनरिक टॉपिक में हम कर सकते हैं,
ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. और इसके लिए आई विल सजेस्ट यू टू रीड द ऑरेंज बुक कवर टू कवर. जहाँ तक ब्लू वाले का है, ब्लू वाले का जो रिसर्च मेथोडोलॉजी वाला चैप्टर है उसमें नॉट द एंटायर चैप्टर बट सम सेलेक्टेड पेजेस यू कैन रेफर उससे. क्योंकि फर्स्ट थ्री चैप्टर जो सोशियोलॉजी का होता है वी समटाइम्स डू नॉट पे मच अटेंशन टू दैट बट दे आर द मोस्ट स्कोरिंग वंस. दोज हु हैव स्कोर्ड द बेस्ट मार्क्स इन सोशियोलॉजी इन लास्ट फ्यू ईयर्स और ऑल्सो इन दिस ईयर्स, उसने ये किया है कि पहले तीन चैप्टर का बहुत अच्छे से उन्होंने नॉलेज बेस रखा है. उसके लिए आइदर रेफर टू नोट्स, आइदर रेफर टू हरलम्बोस, आइदर रेफर टू इग्नू नोट्स, आइदर रेफर टू ऑनलाइन स्टफ. लेकिन उसको करके बहुत अच्छे से आप उसके नॉलेज बेस को बढ़ा लो ताकि उससे जो क्वेश्चन आते हैं वो मतलब एक फुल टॉस है, वो आपको सबसे ज़्यादा नंबर दे सकता है. क्योंकि बाकी सब में मोर ऑर लेस एवरीवन राइट्स द सेम आंसर, उसमें लोग बहुत ज़्यादा अटेंशन पे नहीं करते हैं. तो ये ज़रूरी है. एज़ फार एज़ द बुक लिस्ट इज़ कंसर्न्ड, सबसे पहले मैंने बताया आप एनसीईआरटी पढ़ लेना, हरलम्बोस जो है हरलम्बोस ऑरेंज वाला आप पढ़ लेना, और ब्लू वाले का जो लास्ट रिसर्च मेथोडोलॉजी वाला जो चैप्टर है आप उसको कर लेना. उसके बाद इग्नू जो है, इग्नू के आप बहुत सारे टॉपिक बीए और एमए वाला, उससे बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जिससे आपको फ़ायदा हो सकता है. जैसे वेबर एंड डर्खाइम हो गया, जैसे कास्ट सिस्टम वाला हो गया, दे आर सेवरल आई मीन लाइक राइट टेलकॉट पार्सन का हो गया सोशल सिस्टम, बहुत अच्छा है. आर के मर्टन का है, वो बहुत अच्छा है. तो इग्नू से ये सारी चीज़ें आप अच्छे से कर सकते हो. जैसे मैंने बताया कि जो थिंकर्स हैं, मेजर थिंकर्स, स्पेशली दोज हु आर गिवन इन आर सिलेबस, उसको तो बहुत अच्छे से करना ही. फॉर दैट रेफर टू डाइवर्सिफाइड सोर्सेज. ज़रूरी नहीं है कि कोई एक ही सोर्स है, क्योंकि वो बहुत छोटा सा चीज़ है. पाँच छः थिंकर्स हैं, उनको बहुत चार पाँच जगह से पढ़ भी लिया ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, और अच्छे से पढ़ लिया तो दैट कैन हेल्प अस अलॉट. एज फार एज sociology is concerned, for answer writing always remember that you have to do interconnections. कोई भी चीज़ को ऐसा नहीं है कि 10 different person can score very good marks by writing 10 different answers. तो ये variation sociology में है. तो ऐसा नहीं है कि आपने कोई एक चीज़ पकड़ के किया है काम तो आपको फ़ायदा होगा या आपको नुकसान होगा vis-a-vis others. ऐसा नहीं है. यू बट ये ज़रूरी है कि आपके पास एक सॉलिड थियोरिटिकल अंडरपिनिंग आपके पास हो सोशियोलॉजी में. इंटरकनेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एग्जाम्पल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. आप जो भी चीज़ को देख रहे हो आप देखो कि क्या कैन इट बी फिटेड इन डिविजन ऑफ लेबर, क्या ये हम एलियनेशन के टर्म्स में देख सकते हैं, क्या हम इसको फैमिली चेंजिंग फैमिली स्ट्रक्चर के टर्म्स में देख सकते हैं. कुछ भी सोशियोलॉजी का आप सिलेबस रखना अपने साथ. कोई भी चीज़ आ रहा है आप देखना कि क्या हम किसी को किसी भी चीज़ में फिट कर सकते हैं क्या, तो उसको एज एन एग्जाम्पल आप यूज़ कर लो. दो तीन एग्जाम्पल हर किसी भी एक क्वेश्चन में आपने अगर यूज़ किया है इट विल फेच यू गुड मार्क्स. क्या हम इसको फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं, स्ट्रक्चरल फंक्शनलिस्ट से देख सकते हैं, वेबेरियन पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं, एथनोमेटोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से देख सकते हैं. तो अलग अलग पर्सपेक्टिव से देखो कि कोई भी एक पर्टिकुलर इवेंट है कैन इट बी सीन फ्रॉम वेरियस पर्सपेक्टिव. फेमसली एज इट इज सेड कि रियलिटी इज लाइक एन एलिफेंट एंड वी आर लाइक ब्लाइंड मैन हु आर लाइक टचिंग फीट एंड लेग एंड एवरीथिंग. तो इस तरीके से ही है सोशियोलॉजी में. तो अलग अलग पर्सपेक्टिव जो है वो ये सारी चीज़ें ही देखता है. तो अगर सारे पर्सपेक्टिव को आप इनकॉर्पोरेट कर रहे हो, अगर आप एग्जाम्पल से ये दिखा रहे हो कि आई हैव अंडरस्टैंडिंग ऑफ दोज पर्सपेक्टिव इन अ प्रैक्टिकल सेंस, तो फिर बहुत अच्छा होगा. उसके लिए फिर वही है, चार्ट मैप कर लो, बहुत जितने भी सिलेबस है उसको लिख लो, एग्जाम्पल्स को अलग अलग जगह डालो, इंटरकनेक्शन करो, क्योंकि एवरीथिंग कैन बी इंटरकनेक्टेड इन सोशियोलॉजी. दैट्स द ब्यूटी ऑफ द सब्जेक्ट. कास्ट सिस्टम को डिवीजन ऑफ लेबर से इंटरकनेक्ट कर लो, फैमिली वाला पेपर वन पेपर टू का कर लो, किसी का अगर क्रिटिसिज्म हो रहा है, अगर डर्खाइम आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, डर्खाइम का क्रिटिसिज्म हो रहा है, उस क्रिटिसिज्म में जो कही हुई बात है वो किसी दूसरी चीज़ से इंटरकनेक्ट कर रहा है वहाँ पे कर लो. तो इस तरीके से किसी भी क्वेश्चन को एंड ट्राई टू राइट क्वेश्चन, ट्राई टू राइट द आंसर्स ऑफ एनी क्वेश्चन फ्रॉम डिफरेंट पर्सपेक्टिव. एक तरीके से लिखो, दूसरे तरीके से लिखो, तो इस तरीके से आपका अंडरस्टैंडिंग बढ़ता जाएगा, नॉलेज बेस बढ़ता जाएगा, एंड आई थिंक यू कैन स्कोर वेरी गुड मार्क्स. जैसा कि इन्होंने बताया, विवेक ने बताया कि पेपर वन के लिए आपको हरलम्बस की जो कुछ चैप्टर सिलेक्टेड चैप्टर्स है वो पढ़ लीजिए आप, और बाकी उसके बाद जो मैंने सोर्स फॉलो किया एनसीईआरटी मेरा बेसिक सोर्स था, और उसके अलावा बीए इग्नू के जो मटेरियल है सिलेबस स्पेसिफिक ओनली, जो सिलेबस में आपकी लाइन लिखी हुई है उसी से देख के पढ़ना है आपको. ये नहीं कि आप इग्नू की सारी बुकलेट लेके आ गए और सारी पढ़नी, आपको वही पढ़ना है जो आपके सिलेबस में लिखा हुआ है.
प्लस उसको करंट अफेयर के साथ आप मिक्स कर सकते हैं, जो करंट अफेयर्स में जैसे कुछ न्यूज़पेपर में आर्टिकल आ रहा है और वो सोशियोलॉजिकल किसी डायमेंशन में फिट बैठ रहा है, जैसे फेमिनिज्म से रिलेटेड है या जेंडर से रिलेटेड, कास्ट, क्योंकि इंडिया की सोसाइटी बहुत ही मल्टी एथनिक मल्टी लिंग्विस्टिक सोसाइटी है, तो कुछ ना कुछ तो मतलब सोसाइटी में चलता रहता है। तो आप ये देखिए कि मतलब करंट अफेयर में कुछ ऐसा आ रहा है कि वो मैं अपने पेपर में यूज़ कर सकता हूँ, और ये पेपर टू में बहुत आपको हेल्प करेगा। पेपर टू का पेपर वन से लिंक करिए, करंट अफेयर्स डालिए उसमें, अपने आंसर को यूनिक बनाइए, मतलब आप आंसर जितना यूनिक बनाएंगे आपको उतने अच्छे नंबर्स मिलेंगे। और उसको जर्नलिस्ट पर्सपेक्टिव देने के बजाय सोशियोलॉजिस्ट पर्सपेक्टिव दीजिए। सोशियोलॉजिस्ट पर्सपेक्टिव देने का मतलब यह है कि जैसे देखो जर्नलिस्ट में आपको चार या पाँच डायमेंशन ही है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, लेकिन इसमें आपको क्या है कि सोशियोलॉजी में हमारी सोसाइटी के अराउंड क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, जैसे आपका एक जेंडर एक पार्ट है सोसाइटी का, फैमिली एक पार्ट है, कास्ट है, रेस है, रिलीजन है, मैरिज है, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन है सोसाइटी में। आपको हर क्वेश्चन को ऐसे सोचना है कि इन सब इंस्टीट्यूशन में क्या फ़र्क डालता है ये सब्जेक्ट, ये जो कुछ भी टॉपिक आ रहा है, तो आप उसमें हेल्प ले सकते हैं। तो मैंने तो यही बोलूँगा कि आप न्यूज़पेपर भी देखते रहा करिए, पेपर टू के लिए पर्टिकुलरली बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूज़पेपर पढ़ना। न्यूज़पेपर में कुछ भी आर्टिकल आ रहा है तो आप देखिए कि क्या वो मेरे सोशियोलॉजी ऑप्शन में इस्तेमाल हो सकता है, और लिंकिंग करना बहुत ज़रूरी है। और थिंकर्स के लिए मैं एक स्पेशल सोर्स बताना चाहूँगा कि रिट्जर की बुक काफ़ी अच्छी है, थिंकर्स मैंने यूज़ की थी, रिट्जर में कुछ थिंकर्स काफ़ी अच्छे दे रखे हैं, और इसके अलावा इग्नू में जो थिंकर्स हैं वो आप मिला के पढ़िए, और थिंकर्स पार्ट को बहुत स्ट्रॉन्ग कर लीजिए, चाहे वो पेपर वन के हों चाहे पेपर टू के हों, क्योंकि वो आपको सब जगह स्प्रेड करना है, जितना जो थिंकर्स ने बोला है प्लस जो आजकल कॉन्टेम्प्रेरी थिंकर्स है, दीपांकर गुप्ता है और जो उत्सा पटनायक, मतलब बहुत सारे थिंकर्स हैं, उनके भी देखते रहा करिए, कुछ कुछ आ रहा है आर्टिकल्स वगैरह, या कहीं आपको न्यूज़पेपर में दिख जाए, जैसे इंडियन एक्सप्रेस में कुछ कुछ आर्टिकल्स आते हैं, मैंने देखा है कि सोशियोलॉजिकल थॉट से रिलेटेड कुछ कुछ आर्टिकल्स आते हैं, तो आप उनको भी देखते रहा करिए, क्योंकि आपको बेसिकली अपना आंसर यूनिक बनाना है, और थोड़ा सा यूनिक होगा तभी आपको नंबर मिलेंगे, क्योंकि देखो सब बच्चे आंसर वैसे ही लिख के आ रहे हैं जर्नलिस्ट टाइप का, और जो पेपर चेक करने वाला है वो पीएचडी लेवल का बंदा है, मतलब जो चेक करेगा तो वो एक्सपेक्ट करता है कि आपसे कुछ, आप सोशियोलॉजी में डीप जा रहे हो, आप सोसाइटी में उसको एनालाइज कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो क्वेश्चन को, तो मेरा तो यही कहना रहेगा इस बारे में। ठीक है, थैंक यू। एक चीज़ और है, आप नोट्स तो पढ़ोगे ही किसी न किसी इंस्टीट्यूट का, और बहुत सारे थिंकर्स का नाम लिखा होगा, आप क्या करना ना कि उस समय तो आप पढ़ लेते हो, आपको लग जाता है कि हाँ ठीक है इससे रिलेटेड मैंने ये थिंकर पढ़ ली है, बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम यू फॉरगेट इट, आपसे पूछेगा इसने क्या कहा था उसने क्या कहा था, भूल जाओगे, आप लिख भी नहीं पाओगे। तो अगर आप एफर्ट दे रहे हो तो उस एफर्ट का यू हैव टू रीप द डिविडेंड। तो एक लिस्ट बना लेना किसने किस विषय में क्या कही है, वो एक मैपिंग होना चाहिए आपके पास, वो और प्लस किस टॉपिक में कौन कौन से थिंकर्स हैं, दोनों साइड से अगर आपने अगर किया हुआ है ये काम ना, तो बहुत ज़्यादा आसान होगा आपको आंसर्स में इनकॉर्पोरेट करना इन चीज़ों का, कि हाँ फैमिली के विषय में क्या क्या किसने कहा हुआ है, प्लस इसने किस किस विषय में कहा हुआ है, ये दोनों एक्सरसाइज अगर आप कर लोगे ना तो ये आपको काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, आपको याद भी रहेगा और आप काफ़ी मल्टी डायमेंशनल बना सकते हो इस चीज़ को। थैंक यू। एनी अदर क्वेश्चन? जो उपेंद्र सर और महापात्र सर जी के नोट्स हैं ना, उसमें एक हैंड रिटन और प्रिंटेड, उसमें से कौन सा पिक करना चाहिए? उपेंद्र गौर सर का जो प्रिंटेड वाला है उसमें आप थिंकर्स वाले पोर्शन को पढ़ सकते हो, वो अच्छा है, वो हो सकता है कि आपको थोड़ी कठिनाई हो शुरुआत में समझने में, बट अगर आपने मतलब अच्छे से पढ़ा हुआ है, रिटन नोट्स पढ़े हुए हैं, इग्नू से पढ़ा हुआ है, तो आप समझ जाओगे उस चीज़ को बाद में, और वो अच्छा है, उसकी लैंग्वेज भी थोड़ी टिपिकल है, और वो वाला प्रिंटेड नोट्स आप एक बार देख लेना ज़रूर से। और आपने एक और क्वेश्चन पूछा था, आई फॉरगेट इट सर, पर्सनैलिटी टेस्ट के बारे में। अच्छा, कि कुछ ट्रिकी क्वेश्चन पूछे गए थे आपको, और मतलब कुछ स्पाइसी या ऐसा कुछ? यार एक्चुअली हुआ ये था कि जब मेरा इंटरव्यू ख़त्म हो गया था, वंस इट वॉज टोल्ड टू मी दैट योर इंटरव्यू इज़ ओवर, एक पैनलिस्ट ने मेरे से क्वेश्चन पूछा था क्रिकेट का। अब जिनको अच्छे से क्रिकेट जिन्होंने देख रखा उनके लिए बहुत आसान सवाल है एक्चुअली, कि एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है, ठीक है, और राइट हैंडेड बैट्समैन को उसको गुगली फेंकना है, तो वो ओवर द विकेट कहाँ फेंकेगा गुगली? तो ये क्वेश्चन था, तो मैंने बोला कि सर क्वेश्चन ही एक गुगली है, बिकॉज लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर है वो गुगली नहीं फेंकता, रिस्ट स्पिनर फेंकता है जिसको चाइना मैन बोलते हैं। और फिर मैंने बताया कि अगर ओवर द विकेट कर रहा है तो वो लेग स्टंप पे फेंक सकता है ताकि LBW भी हो जाए, और ओवर अगर राउंड द विकेट करेगा तो ऑफ स्टंप पे फेंक सकता है या फोर स्टंप पे फेंक सकता है, डिपेंडिंग अपॉन हाउ मच द पिच इज टर्निंग। और आप ये अगर ये जानना चाह रहे हो कि टर्निंग द बॉल अदर वे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स से, तो वो दूसरा की तरफ फेंकेगा अगेन आइदर ऑन द फोर्थ और द फिफ्थ स्टंप, ये सब। उन्होंने बोला येस दैट इज़ द परफेक्ट आंसर, तो ये वाला ये क्वेश्चन था लास्ट में। और तो कुछ ऐसा स्पाइसी मोमेंट वगैरह नहीं था,
हाँ बेतुके के एक दो जवाब मैंने दे दिए थे, जैसे फेवरेट ऐप कौन सा, तो मैंने बोला जोमेटो, मैम ने बोला देख के तो नहीं लगता है। तो ये था, और तो बहुत जेनरिक क्वेश्चंस वगैरह थे ये। ओके, एनीवन हैव क्वेश्चंस रिगार्डिंग प्रीलिम्स, क्योंकि अभी प्रीलिम्स 40 दिन में है, एनीवन? So I want to ask you that many of the students here are facing prelims for first time. So what do you want to tell them, or what should be their strategy? Like what should be the attempt, and you know, first time prelim face karne ke waqt hume wo fear rehta hai, nervousness rehta hai aur anxiety rehti hai. So how to deal with it? Sir, uske liye to yahi hai ki jab aap practice kar rahe ho to ek फ्री फ्लोइंग एनवायरनमेंट में मत करो, एक सिमुलेटेड एनवायरनमेंट होना चाहिए जैसा कि आप प्री में फेस करोगे। तो अगर उस तरीके से आपने काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस कर रखा है तो आई गेस यू विल फील द सेम। और पेपर मिलने से पहले तक ही होता है, एक बार पेपर जब मिल जाता है ना देन यू फॉरगेट एवरीथिंग, फिर आपको क्वेश्चन दिखता है और सब सारी चीज़ें। एंड अगर आपने अच्छे से प्रिपेयर किया एंड एवरीथिंग, द बॉटम लाइन विद प्रिलिम्स इज कॉन्फिडेंस, क्योंकि आपको ऑप्शनल एलिमिनेट करना है और आपको आंसर्स दिए हुए हैं वहाँ पे। इट जस्ट दैट हाउ मच ऑफ कॉन्फिडेंस यू हैव इन योर सेल्फ एंड विद द प्रिपरेशन दैट यू हैव हैड। तो ये चीज़ है, तो बी कॉन्फिडेंट, प्रैक्टिस एज मच एज पॉसिबल, डोंट ओवरबर्डन योर सेल्फ विथ द नॉलेज दैट यू हैव नॉट डन मच एज कम्पेयर टू योर पीयर्स। जितना कर सकते हो उतना कर लो, जितना, लेकिन हाँ सिमुलेटेड एनवायरनमेंट होना चाहिए, 2 घंटा है तो 2 घंटे में ही कम्प्लीट करना है, ताकि आपको पता लगे कि हाँ कित, और हाँ आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी एक्यूरेसी कितनी जा रही है। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर आप बहुत गलती करते हो तो 50-60 क्वेश्चन करके आ जाओगे तो हो जाएगा, नहीं होगा ऐसा। तो ये आपको, और हाँ मतलब ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम विद ज़्यादा प्रैक्टिस तो ऐसा तो होगा ही ऑब्वियसली कि आपकी एक्यूरेसी रेट बढ़े। तो ये आप देख लो कि आपकी एक्यूरेसी रेट क्या है, उस हिसाब से आप अटेम्प्ट करोगे। साथ ही साथ ऐसा कुछ प्री कंसीव्ड नोशन नहीं होना चाहिए, आप जब वहाँ जा रहे हो क्वेश्चन हो सकता है कि ऐसे आए कि 130 कट ऑफ चला जाए, ऐसा आ जाए कि 90 कट ऑफ जा सकता है। तो ये आपकी अंडरस्टैंडिंग तभी आएगी जब आपको पता है कि आपने क्या पढ़ा है, आपको पता है कि हाँ डिफ़िकल्टी लेवल क्या है। क्योंकि अगर आप कुछ नहीं पढ़ा है तो हर चीज़ डिफ़िकल्ट है, और बहुत सब चीज़ पढ़ रखा है, बहुत प्रैक्टिस कर रखी है, आपको पता है बहुत लोगों ने यही पढ़ा होगा फिर भी आपको डिफ़िकल्ट लग रहा है, इसका मतलब सबके लिए डिफ़िकल्ट होगा। तो किसी प्री कंसीव नोशन के साथ जाना नहीं है, कॉन्फिडेंट होना है, कॉन्फिडेंट होना है अपने एफर्ट में। अगर उसमें आप कॉन्फिडेंट नहीं हो कि मैंने ठीक से एफर्ट नहीं दिया है तो लाजमी है कि मतलब आपको डर लग रहा है, देन यू कैन डू एनीथिंग इन द वर्ल्ड। तो लेकिन यही है कि सिमुलेटेड एनवायरनमेंट में प्रैक्टिस करो, कॉन्फिडेंट रहो, एंड rest I think your effort will take you through. I think Naveen will give you a better answer in this front. वही बुक लिस्ट आपकी सेम है, टेस्ट सीरीज आपको प्रैक्टिस करना है, अभी महीना भर बचा है तो टेस्ट के थ्रू आप रिवाइज कर सकते हैं जो आपने पढ़ा है। उसके अलावा जो इंटेलिजेंट गेस कैसे करना है वो आपको पता, मतलब वो थोड़ा सा प्रैक्टिस करके देखिए कि कैसे मैं ऑप्शंस एलिमिनेट करूँगा। जब आपके 50-50 पे आ जा रहे हैं, 2 ऑप्शन आपने एलिमिनेट कर लिए हैं, 2 बचे हैं, तो फिर आपको वहाँ पे उस क्वेश्चंस को मतलब आंसर करना ही होगा, तभी आप 80-90 क्वेश्चंस के आसपास में स्कोर मतलब अटेम्प्ट कर पाएंगे। सेकंड थिंग एक और मैं बोलूँगा कि आप अपनी थोड़ी, जब टेस्ट लिख रहे हैं तो अपनी थोड़ी स्पीड भी बिल्डअप करने की ट्राई कीजिए। इस बार जो पेपर था प्री का, यूजुअली इतना लेंदी होता नहीं है, बट एक दो मेरे फ्रेंड्स के साथ हुआ है कि वो 80 क्वेश्चन ही पढ़ पाए, बाकी 20 तो उन्होंने पढ़े ही नहीं। तो थोड़ा सा उसको स्पीड को भी अपना थोड़ा मतलब तेज़ रखिए, ताकि आप उस पेपर को एटलीस्ट 2-3 बारी पढ़ लें। पहले कई बार होता है कि आप पहली बार क्वेश्चंस को पढ़ रहे होते हैं तो आपको आंसर नहीं आ रहा होता, फिर 2-3 बारी और आप 1-2 हिस्ट्री के क्वेश्चंस देखते हैं तो आपको हो सकता है कि बाद में याद आ जाए। तो 2-3 बारी पेपर को पढ़ने का ट्राई कीजिए, एक बार में जो क्वेश्चंस हो रहे हैं उतना कीजिए, फिर दोबारा से ऑप्शन से एलिमिनेट करके ट्राई कीजिए, फिर भी नहीं हो रहा है, एक ऑप्शन भी एलिमिनेट हो रहा है आपको लग रहा है कि नहीं इतने में तो बन नहीं पा रहा है, एक ऑप्शन एलिमिनेट हो रहा है, 3 बच रहे, 3 में से भी 1 ट्राई कर सकते हैं, अगर नहीं हो पा रहा फिर भी नहीं हो पा रहा तो फिर OMR सीट भर के और आ जाइए फिर। मतलब वो जरूर कीजिएगा OMR सीट फिल करने वाला। सेकंड थिंग CSET को भी थोड़ा सा नेग्लेक्ट मत कीजिए, कई बार हो रहा है कि CSET में भी कई जो स्टूडेंट्स हैं वो मतलब क्लियर नहीं कर पा रहे हैं उसको, तो उस पर भी थोड़ा सा फोकस रख, मतलब ध्यान रखिए उस पर, बस यही है। उसके अलावा तो क्या करेंगे आप, बाकी तो जब
सी सेट का ना एक दो सी सेट का पेपर दे दो, अगर आपको लग रहा है 120 130 आ जा रहे हैं फिर ज़्यादा दिमाग मत लगाना। हाँ लेकिन अगर पिछले साल के दो तीन साल के सी सेट के पेपर्स आप देख लो 110 120 से ऊपर आ रहे हैं फिर सब कुछ ठीक है, ऑल वेल एंड गुड। हाँ लेकिन 60 80 इस तरीके से अगर नंबर आ रहे हैं फिर थोड़ा ज़्यादा प्रैक्टिस कर लेना। अब इस टाइम पे मैं यही कहूँगा कि आपने जो तैयारी करी है, रिसोर्सेज जो पढ़े हैं, आप उन्हीं को रिवाइज करिए अगेन और टेस्टिंग करते रहिए। और कुछ हाई फोकस एरिया हैं जैसे एनवायरनमेंट और इकोनॉमी, जहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। तो जैसे एनवायरनमेंट में आप लास्ट 1.5 ईयर्स के आप ये देख सकते हो कौन सी एंडेंजर्ड स्पीसीज़ या कोई रिपोर्ट्स पब्लिश हुई हैं या कोई ऐसे जो कैची थिंग्स हैं जो पिछले प्रीलिम्स में आ रही हैं, रेगुलर आ रही हैं, जैसे रिपोर्ट का क्वेश्चन नॉर्मली आता ही है, तो आप देख सकते हो कि वो कॉस्ट बेनिफिट काफ़ी है उसका, आप याद कर लोगे सीधा आपका आंसर उसमें निकल जाएगा। तो और जैसे कि सिमिलरली एनवायरनमेंट और इकोनॉमी में आप थोड़ा देख सकते हैं जो मतलब हाई फोकस एरिया है। बाकी आपके जो स्टैटिक सब्जेक्ट है पॉलिटी हिस्ट्री इकोनॉमी वो तो आप ऑलरेडी पढ़ ही चुके होंगे, तो जितना पढ़ाया आप उसको दोबारा रिवाइज करिए और टेस्टिंग करते रहिए, मैं तो यही कहना चाहूँगा। एक और पॉइंट ऐड करना है कि कई बार क्या हो रहा है ना कि लास्ट ईयर जो इस साल जो हिस्ट्री का पेपर हिस्ट्री के जो कंटेंट था वो प्री के पेपर में थोड़ा ज़्यादा था, उससे पिछली बारी पॉलिटी का कंटेंट ज़्यादा था, उससे पिछली बारी प्री का कंटेंट ज़्यादा था। तो आप ऐसे प्री मेडिएटेड माइंड सेट के साथ मत जाइए, सारे सेक्शंस को थोड़ा बैलेंस रखिए, तभी आप श्योर हो पाएंगे कि आप क्लियर करेंगे। अदरवाइज़ बहुत ट्रिकी हो जाएगा। अगर आप पॉलिटी में आपको लगता है कि आप बहुत स्ट्रॉन्ग हैं, हो सकता है कि पॉलिटी के क्वेश्चन बहुत बेसिक वाले आ जाएं जो लक्ष्मीकांत से ही आंसर हो रहे हैं और वो सबने किए होंगे, तो फिर आप नहीं उसको क्लियर। तो थोड़ा सा जो सारे सेक्शंस हैं उनको बैलेंस करके रखिए, ऐसा होना चाहिए कि उनके जो नॉर्मल क्वेश्चंस हैं उनको आप आंसर कर ही दें और दूसरा मतलब उनको आप आंसर कर दें और स्टैटिक प्लस जो डायनेमिक करंट अफेयर का जो पार्ट है दोनों को भी आप बैलेंस करने की कोशिश मतलब ट्राई कीजिएगा। तो एक दूसरा ये और एक और जो यूजुअली होता है कि पहली बार हम पेपर देखते हैं उसके बाद हम वहीं बैठ के ओएमआर तो बाद में फील करते हैं, कट ऑफ प्रिडिक्ट करने लग जाते हैं कि अरे यार पेपर थोड़ा टफ है, लगता है 80 के आसपास कट ऑफ जाएगी, मेरे 40 हो गए हैं अपना तो काम सेट हो जाएगा। ये बाद में आके कर लीजिएगा शाम को, पहले वहाँ पे पेपर अटेम्प्ट कीजिएगा, वहाँ पे ये मत देखिएगा कि पेपर थोड़ा टफ है तो कट ऑफ कितना जाएगा, कट ऑफ कितना हो सकता है, पूरा पेपर अटेम्प्ट करने का ही ट्राई कीजिए। एक और चीज़ है, आप ये देख लेना कि मेरा स्ट्रेंथ क्या है। हो सकता है कि कुछ लोगों का बहुत अच्छे से पॉलिटी पढ़ा हुआ है, कुछ लोगों का हिस्ट्री पढ़ा हुआ है, तो इन द एंड अगर लास्ट में जजमेंट कॉल लेने वाली बात हो ना कि मतलब ले सकते हैं, मतलब तुक्का मार सकते हैं, तीन ऑप्शन वाला चीज़ है, गट फीलिंग आ रही है, तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद ये उसी चीज़ में करनी चाहिए जो आपका स्ट्रेंथ है। जो आपका वीक एरिया है ना उसमें अगर जजमेंट कॉल लोगे तो वो इनवेरिएबली गलत हो जाता है। थैंक यू। एनीवन हैव क्वेश्चन? या प्लीज। पॉलिटी में बाकी तो आपको आर्टिकल्स याद करने की जरूरत नहीं है, पर स्पेसिफिकली पॉलिटी में, क्योंकि उसके क्वेश्चंस आप गलत करेंगे तो आप थोड़ा सा पीछे आ जाएंगे जो स्टूडेंट्स क्लियर कर रहे हैं। लक्ष्मीकांत सब ने पढ़ी, उसी में से यूजुअली क्वेश्चन आ रहे हैं और सब उसको सही कर रहे हैं। तो उसमें जो फंडामेंटल राइट डीपीएसपी और जो फंडामेंटल ड्यूटीज है उनको आपको आर्टिकल के साथ में एग्जैक्ट वर्डिंग के साथ आप उनको याद रखेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, एक ना एक क्वेश्चन उसमें से आएगा और वो आप मिस नहीं करेंगे। तो ये तीन सेक्शन है, इनके आर्टिकल के साथ में उनको याद कर लीजिए कि 51 आर्टिकल में ये 11 फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, तो वो आपको पता होना चाहिए। एक दो क्वेश्चन आता है ऐसा, बाकी आपको आर्टिकल वगैरह की याद करने की जरूरत नहीं है पॉलिटी में। एनीवन हैज क्वेश्चन? या सारे क्वेश्चन होते हैं कि जिनका आंसर हमें श्योर शॉर्ट नहीं मालूम होता है, तो उस वक्त हम लॉजिक लगा के आंसर्स देने का प्रयास करते हैं, तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स हमारा लॉजिक गलत साबित होता है, तो हमें क्या करना चाहिए कि हमारा लॉजिक इम्प्रूव हो जाए और अच्छे मार्क्स दे? उसके लिए तो क्या करोगे, आंसर की आपको पता होगी तब तो लॉजिक सही हो जाएगा, वरना तो दोनों सिचुएशन रहेगी, या तो सही होगा या गलत होगा। तो ये थोड़ा सा वही है, टेस्ट पेपर जब आप प्रैक्टिस करेंगे और जो एक्सट्रीम वाले जो क्वेश्चंस हैं उनको, एक्सट्रीम वाले जो ऑप्शंस हैं उनको एलिमिनेट करने का ट्राई कीजिए, जैसे ओनली वर्ड यूज़ किया हुआ है, ऑल द वर्ड्स, इस टाइप के जो वर्ड्स होते हैं वो थोड़ा सा एक्सट्रीम हो जा रहे हैं होते हैं और वो यूजुअली आंसर्स में नहीं होते, पर ऐसा श्योर शॉट नहीं है। तो एक दो ऑप्शंस को आप एलिमिनेट कर रहे हैं तो फिर अगर आपको लगता है कि मुझे अटेम्प्ट करना ही होगा अदरवाइज पास नहीं हो पाएगा, ये रिस्क है थोड़ा पर आपको करना पड़ेगा, उसके बिना आप जो कट ऑफ है उस लाइन को क्रॉस नहीं कर, थोड़ा सा मुश्किल होगा क्रॉस करना। सही है या नहीं ये तो उस टाइम नहीं जजमेंट होगा, आप जिसको टिक कर रहे होंगे वो आपको सही लगेगा, वो आपको गलत लग रहा है फिर भी आप टिक कर रहे हैं तो फिर सही में आपका लॉजिक गलत है। यार तेज धावक को भी ना उल्टे दिशा में दौड़ाओगे तो वो कभी रेस नहीं जीतता, ठीक है? तो लॉजिकल अगर आप पर्सन हो भी लेकिन आपके अगर फैक्ट्स सही नहीं है तो वो लॉजिक मिसफायर कर जाता है,
तो वो लॉजिक आपका काम इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि आपके कुछ बेयर मिनिमम फैक्ट्स हैं वो आपके पास नहीं है। तो आप कोशिश कीजिए कि किन गलत फैक्ट्स के कारण आप वो लॉजिक लगा रहे हैं, उन फैक्ट्स को अपने जहन से बिल्कुल निकाल दीजिए। सही फैक्ट्स के साथ अगर आप रैशनल वे में उसको आर्टिकुलेट और एनालाइज करते हैं तो फिर लॉजिक गलत नहीं जाएगा। वो लॉजिक गलत इसलिए हो रहा है क्योंकि आप गलत फैक्ट्स के साथ खेल रहे हैं। तो आई थिंक यू शुड बी वरीड मोर अबाउट द रॉन्ग फैक्ट्स दैट यू नो रादर देन लॉजिक गोइंग हेवायर। ओके, दूसरा लॉजिक ही लगाना है, फील नहीं लेना है क्वेश्चन का। कई बार क्या होता है, दो तीन बार ही पढ़ते हैं तो क्वेश्चन से अटैचमेंट हो जाता है, अरे ये तो मैं कर ही दूंगा, ये तो ऑप्शन ठीक लग रहा है, बहुत अच्छा है ऑप्शन, लंबा लंबा है, बड़ा बड़ा है लिखा हुआ है, दो तीन चार लाइन में उसका ऑप्शन है तो सही ही होगा। तो क्वेश्चन को फील नहीं करना है, ऐसे इमोशनल अटैचमेंट नहीं करना है, क्वेश्चन को क्वेश्चन की तरह ही अटेम्प्ट करना है। एक दो बारी में पढ़ो, आंसर हो रहा है तो ठीक है, वरना स्किप करके आगे मूव कर दो। ओके, वन लास्ट कॉल, वन लास्ट क्वेश्चन। इंडेक्सेस एंड कमिटीज, जो बेसिक है वो आपको पता होना चाहिए। बेसिक इन द मीन्स कि जो स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशंस के द्वारा रिलीज हो रही है, जैसे वर्ल्ड बैंक, IMF, इंडिया की रिलेटेड कोई इंडेक्स है वो आपको पढ़ने की ज़रूरत है। उसके अलावा बाकी तो इंडेक्स डेली बेसिस पे रिलीज हो रहे हैं, कई सारे NGO रिलीज कर रहे हैं, उनको जानने की ज़रूरत नहीं है। पर जो स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशंस के थ्रू जो रिलीज हो रही हैं उनको आपको देखना होगा, वर्ल्ड बैंक, ILO, फिर जो IMF के थ्रू, फिर या फिर जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, इन चार पांच इंस्टीट्यूशन है, इनकी जो सारी रिपोर्ट्स हैं उनको देख लीजिए बस, और उनमें इंडिया की रैंकिंग बस। ओके, वन लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम दिस सेक्शन। ओके, ऑब्वियसली वन डज नॉट कम विथ अ प्री कंसीव नोशन दैट वन वुड बी स्पेंडिंग 6 years। तो शुरुआत में मतलब ऐसा हुआ था कि द फर्स्ट मेन्स दैट आई रोट आई क्लियर्ड विथ 50 marks कट ऑफ से, तो इंटरव्यू नहीं हुआ था। तो उस समय लगा था कि ठीक है, आई जस्ट नीड टू राइट वन मोर टाइम एंड हो जाएगा आराम से, इंटरव्यू में मैं ठीक कर लूँगा। बट हुआ ये कि मैंने जो गलती करी थी पहले, और क्या होता है कि आपने कुछ गलती करी भी हुई है फिर भी आपका क्लियर हो जाता है, ठीक है, तो आपको लगता है कि दैट थिंग वर्क, जैसे मैंने लिखा नहीं था फिर भी क्लियर हो गया था, बट स्टिल आई परसिस्टेड ऑन नॉट राइटिंग। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर जब 16 वाला जब नहीं हुआ था, आई डिड थिंक अबाउट लीविंग दिस, लेकिन फिर ऐसा हुआ कि आई थॉट ऑफ फर्स्ट कि आई इम्प्रूव्ड एज अ पर्सन। फिर कुछ कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैंने अपने बेस्ट एफर्ट्स दिए नहीं थे। तो अनटिल एंड अनलेस देर इज़ अ स्कोप फॉर यू टू गिव योर बेस्ट, इफ़ देर इज़ अ स्कोप फॉर यू टू गिव योर बेस्ट एंड इफ़ देर इज़ अ कमिटमेंट ऑन योर पार्ट टू डू दैट, तब तक यू कैन कंटिन्यू डूइंग एनीथिंग। जब आपको ऐसा लगता, अगर मुझे ऐसा लगता कि हाँ मैंने अपना बेस्ट भी दिया है, देर इज़ कुछ ऐसा मैं कर नहीं सकता हूँ एनीथिंग डिफरेंट देन वॉट आई हैव बीन डूइंग, तो फिर आई कुड हैव लेफ्ट इट। बट पेरेंट्स से मोटिवेशन आया, उन्हें ऐसा लगा कि आई हैव इन्वेस्टेड अ लॉट एंड माई डिज़ायर फॉर ज्वाइनिंग सिविल सर्विसेज वॉज क्वाइट हाई, आई वुड नॉट लिव अ वेरी फुलफिलिंग लाइफ इफ आई माइट नॉट गेट इन टू इट, और हैविंग एग्जॉस्टेड माई एफर्ट नोइंग दैट येस आई गिव माई बेस्ट एंड देन आई डेंट क्लियर। तो इस कारण से ये एक चीज़ होता है कि अगर आप कोई एक गलती करते हो और आपको एक पर्टिकुलर रिजल्ट आता है और आप एक्सपेक्ट करते हो कि सेम गलती करके कोई डिफरेंट रिजल्ट आ जाए, तो ऐसा नहीं होता है। आपको कुछ उन गलतियों से सीख कर कुछ अलग करना होता है, देन ओनली यू कैन गेट डिफरेंट रिजल्ट। आई हैड द स्कोप फॉर दैट एंड देर वर लकली पीपल इन माई लाइफ टू टेल मी वॉट आई वॉज डूइंग रॉन्ग, और आई हैड स्कोप टू इम्प्रूव, और ये जो स्कोप फॉर इम्प्रूवमेंट होता है दैट केप्ट मी पुशिंग मी टू परस्यू इट, एंड लकली किसी तरीके से हो गया बस, व्हाट मोर कैन आई से। ओके, थैंक यू सो मच विष्णु सर, नवीन सर एंड विवेक सर फॉर हैविंग दिस ग्रेट कन्वर्सेशन, एंड इट विल बी रियली हेल्पफुल फॉर अस एंड आवर स्टूडेंट्स। सो अगेन आई एम थैंकिंग यू। या मतलब
जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हो तो आप सारे यही सोच के करते हैं कि मैं पहले अटेम्प्ट में ही इसको क्लियर कर दूंगा, मुझे दूसरे अटेम्प्ट की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो फिर जब आप देख रहे होते हैं तो सब जो पहले अटेम्प्ट में क्लियर किया होता है सब अपने आप को वैसे ही देख रहे होते हैं, बट थोड़ा प्रोसेस थोड़ा कम्बलसम है, थोड़ा सा टायरिंग है, तो उसको अपने आप को इमेजिन करते रहिए कि जब आप क्लियर होंगे तो आपको कैसा फील होगा। ये जो इमेजिनेशन है वो आपको मोटिवेटेड रखेगी, वो आपको एक इंस्पायरिंग होगी अपने लिए कि कल को मैं भी सेलेक्ट होऊंगा, मैं भी लाइन क्रॉस करूंगा, आई वुड ऑल्सो बी गेटिंग द चांस टू सर्व द सोसाइटी, टू सी द हैप्पी फेसेस बिकॉज ऑफ माई वर्क। सो दीज काइंड ऑफ थिंग्स यू नीड टू कीप ऑन इमेजिनिंग योर सेल्फ इन टू दैट पोजिशन, दैट विल हेल्प यू टू कीप योर सेल्फ मोटिवेटेड। दैट्स ऑल। So, sir, while ending this session, we are going to recite a prarthana. We call it a prarthana. It is actually a poem written by Shri Dharmadhikari sir when he got selected. So, let us have our prarthana together. Thank you.